Oh God, I am coming. Okay. Okay, friends. Yes, online, are you there? If you are there, please do let me know. Am I audible to you? Who is out there? Anyone? Yes, online? Yes. Who is this? Neha Patel. Okay, am I audible to you? Digvijay? Digvijay Raghav, good afternoon. Am I audible to you? All right. Okay, friends. So, fortunately, this time, this week around, we did not have much to be discussed under issue of the week because the whole world remained grappled under Russia-Ukraine crisis, and that is still continuing. Okay, so there is nothing much to be discussed about this week, but still some debates do crop up in this country, you know, now and then. And this time the debate that has arisen right in the recent past, just last week, right, that was about the demand from certain states to rewrite the constitution, ki samvidhan ko dobara likha jaye. Okay, right, Telangana chief minister has initiated this debate, although this debate has arisen somewhere in the past also, right? So he demanded that since center is too heavy on the states by misusing its powers, particularly, you know, the states ki autonomy ki jo baat hai, therefore, right, constitution must be redrafted, okay, especially in those areas where states rights comes into picture. Center state relations mein aapko pata na, you know, hamara desh ek federal desh hai, you already know that, or in a federal country states have their own rights and autonomy, right, and this autonomy is being compromised as alleged by the states. State kehte hain jo hamari autonomy, right, compromise karta hai center, center kafi powerful hai aur hamari powers ka, you know, unko curtail karta hai, therefore there must be an attempt to rewrite the constitution so that powers of the states could be clearly defined. Although these are defined in the constitution, but still center is misusing, the states ultimately ye demand kar rahe hain, theek hai, right. So this is not a new debate in fact, but this debate has caught the limelight again this time around. Otherwise, this debate started way back in 1969, 67 से ये debate चलती आ रही है, जब पहली बार हमारे देश में कांग्रेस की मोनोपोली खत्म हुई. कांग्रेस used to be the ruler in almost all the states of this country, और कांग्रेस जब defeat हुई states में और opposition party states में power में आई, you know, और सबसे पहली बार ये कहाँ हुआ, तमिलनाडु में पहली बार DMK पार्टी पावर में आती है, और सबसे पहले वो यही डिमांड करती है कि right, कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा लिखा जाए और हमारी पावर्स को डेलिनेट किया जाए, क्योंकि हमारी पावर्स का हमारी ऑटोनॉमी है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, इसका मिसयूज़ करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है. तो देयरफॉर इन ऑर्डर टू एड्रेस दैट क्वेश्चन, उस वक्त भी 1969 में एक राजमन्नर कमेटी सेटअप की गई थी, राइट. राजमन्नर कमेटी ने वो इसी पर्पज़ के लिए थी कि सेंटर स्टेट का रिलेशंस को दोबारा रीडिफाइन किया जाए, क्योंकि स्टेट को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है उनकी पावर्स के बेसिस, राइट. स्टेट अलाइज करते हैं कि सेंटर इतना पावरफुल है बाय मोनोपोलाइजिंग सर्टन पावर्स जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में सेंटर को दी हैं, राइट. इसलिए इस सिस्टम को रीओरिएंट किया जाना चाहिए, सच एज अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर, ठीक है. गवर्नर सबसे बड़ा स्टिकिंग पॉइंट है सो फार एज सेंटर स्टेट रिलेशंस इज कंसर्न. स्टेट अलाइज करती है कि जो गवर्नर है, ही इज नॉट ओनली एन अपॉइंटी ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट इन द स्टेट, बट ही ऑल्सो एक्ट्स एज एन एजेंट ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट इन द स्टेट. एजेंट की तरह काम करता है, एजेंट मीन जो सेंटर कहता है वही करता है, राइट. तो इससे हमारी अटोनमी, और हमारा आपने देखा होगा नाउ एंड देन यू हैव विटनेस्ड कि गवर्नर को लेकर कितने डिस्प्यूट होते हैं स्टेट में, ठीक है. कभी ममता बनर्जी का गवर्नर के साथ झगड़ा हो जाता है, ठीक है. कभी महाराष्ट्र के गवर्नर और उद्धव ठाकरे के बीच में झगड़ा हो जाता है, क्योंकि राइट, गवर्नर इज अपॉइंटी ऑफ द सेंटर, एंड दिस प्रॉब्लम गेट्स एग्रेवेटेड. ये ज़्यादा प्रॉब्लम सीरियस तब हो जाती है जब सेंटर में अलग पार्टी रूल कर रही है और स्टेट में अलग पार्टी रूल कर रही है, क्योंकि सेंटर उस स्टेट में गवर्नर का मिसयूज करता है डेफिनेटली. तो इसलिए ये डिमांड चलिए कि पर्टिकुलरली सेंटर स्टेट रिलेशंस में, राइट, उनको और अच्छा स्ट्रक्चर करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा रिट्राइट. तो एक तो गवर्नर का इशू है, सेकेंड इशू जो स्टेट अलाइज करती है, दैट इज आर्टिकल 356, दैट यू आर अवेयर ऑफ. आर्टिकल 356 डील्स विद प्रेजिडेंट्स रूल इन ए स्टेट, जिसका यूज भी अल्टीमेटली सेंटर के कहने पर गवर्नर करता है, क्योंकि प्रेजिडेंट रूल
गवर्नर की ही रिपोर्ट पे लगाया जाता है स्टेट में, किसी भी एक्सक्यूज को लेके, राइट, कोई भी बहाना लेके, सर सेंटर गवर्नर रिपोर्ट भेजेगा सेंटर को और सेंटर उस स्टेट की गवर्नमेंट को अपने हाथ में ले लेगा जिसको, और चलती हुई गवर्नमेंट को डिसमिस कर देगा, जिसको हम कहते हैं प्रेजिडेंट्स रूल, क्या बोलते हैं, राष्ट्रपति शासन लगा देगा, ठीक है। थर्डली स्टेट ऑल्सो एलेज दैट इन द एरिया ऑफ सेंटर स्टेट रिलेशंस दैट हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज इतनी ज़्यादा हैं, बिकॉज टुडे वी लिव इन ए स्टेट ऑफ सोशल वेलफेयर स्टेट वेर इन ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी राइट फ्रॉम हेल्थ केयर टू एजुकेशन राइट टू सोशल सिक्योरिटी, ये हमारे ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन इम्पोज करता है, बट हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है, क्या नहीं है, पैसा नहीं है हमारे पास, रिसोर्सेज नहीं है, एंड वी हैव टू डिपेंड अपॉन द सेंटर, रादर वी हैव टू बैग राइट फ्रॉम द यू नो सेंटर राइट। इसलिए राइट इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज होनी चाहिए, या कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा लिखा जाना चाहिए, रीड्राफ्ट किया जाना चाहिए, सो दैट हमारी पावर्स, हमारे रिसोर्सेज क्लियरली लिखे जाए, ठीक है, कि ये रिसोर्सेज हैं, जो ज़्यादा रेवेन्यू इंटेंसिव रिसोर्सेज है वो सेंटर के पास हैं, तो क्यों ना हमारे पास भी रेवेन्यू इंटेंसिव रिसोर्सेज दिए जाएँ, सो दैट हम उन रिसोर्सेज से पैसा जनरेट कर सकें और अपनी सरकार चला सकें, ठीक है। दीज आर द सम स्टिकिंग पॉइंट्स दैट्स व्हाई नाउ एंड देन द स्टेट्स डिमांड, ठीक है, पर्टिकुलरली यू नो अपोजिशन रूल स्टेट्स, वो यही अलर्ज करती हैं कि हमें तंग किया जाता है, हमारे ऊपर सेंटर अपनी पावर का मिसयूज़ करता है, बिकॉज वी बिलोंग टू अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी, ठीक है, जो सेम पॉलिटिकल पार्टी की सरकारें हैं उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सपोज इन स्टेट ऑफ हरियाणा एज वेल एज द रिलेशनशिप ऑफ यूनियन ऑफ इंडिया विद द स्टेट ऑफ हरियाणा वोंट बी प्रॉब्लमैटिक इन द सेंस दैट इट इज़ द सेम पार्टी विच इज़ रूलिंग इन द स्टेट ऑफ हरियाणा एंड एट द सेंटर, ठीक है, बट इन अपोजिशन स्टेट यू कैन इमेजिन दैट इट सर्टली ए प्रॉब्लमैटिक रिलेशनशिप व्हेन इट कम्स टू स्टेट ऑफ पंजाब, ठीक है, चाहे अब तो खैर इलेक्शंस के बाद रिजल्ट आएगा, चाहे वो स्टेट ऑफ यू नो पंजाब और सेंटर की रिलेशन की बात है, राइट, दैट्स वाई साउथ में जितनी भी पार्टीज हैं वो यही अलर्ज करती हैं कि सेंटर अपनी पावर का मिसयूज़ करता है, इसलिए हम ये कहते हैं राइट कि कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा रीराइट किया जाए। यहाँ सबसे बड़ा डोमिनेट क्वेश्चन जो हमने आंसर करना है, इज इट फिजिबल टू राइट ए कॉन्स्टिट्यूशन ए फ्रेश, सबसे डोमिनेट क्वेश्चन विच वी शैल बी आंसरिंग है। आपको क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि देर इज अ डिबेट नाउ एंड देन राइजिंग फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री डिमांडिंग सम स्टेट्स डिमांड दैट कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट बी रीरिटन रीड्राफ्टेड सो दैट हमारा फर्स्ट ऑफ ऑल यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हैज बीन डेलिबरेटली रिटन इन टू ए क्वाजी फेडरल सेटअप, ठीक है, किसमें, हमारा ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन कैसा है, क्वाजी फेडरल, क्वाजी फेडरल का मतलब है कि सेंटर इज मोर पावरफुल, डेलिबरेटली कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने सेंटर को पावरफुल बनाया, ठीक है, राइट, बट इनका पर्पस ये नहीं था कि दे वांटेड टू सबॉर्डिनेट द स्टेट्स और जस्ट टू यू नो अलाउ द सेंटर टू मिसयूज द पावर्स, राइट, इन ऑर्डर टू इंश्योर द कंट्रीज यूनिटी एंड इंटेग्रिटी कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स द फाउंडिंग फादर्स फेल्ट दैट राइट फेल्ट दैट इन ऑर्डर टू कीप दिस कंट्री यूनाइटेड राइट अगर इस देश को हमने यूनाइटेड रखना है तो ये बहुत ज़रूरी है हमारे देश में फेडरेशन के बीच में कि हमें ऐसा रास्ता निकालना होगा कि सेंटर को ज़्यादा पावर देनी पड़ेगी तभी ये देश यूनाइटेड रहेगा, ठीक है, एंड दैट्स व्हाई यू विल फाइंड मैनी एंड मैनी सच फीचर्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन जो ब्लंटली यू नो जो आपको क्लियरली दिखते हैं कि दैट गो अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ फेडरलिज्म, क्योंकि स्टेट की इटोनॉमी काफ़ी हद तक कॉम्प्रोमाइज़ की हमने कॉन्स्टिट्यूशन में क्वाजी फेडरल, बट पर्पज क्वाजी फेडरल बनाने का ये था देश की यूनिटी और इंटेग्रिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए, और कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स आर फाउंडिंग फादर्स इंक्लूडिंग मदर्स आल्सो दे वर एब्सोल्युटली नॉट इन फेवर ऑफ दिस पॉसिबिलिटी दैट एक और पाकिस्तान क्रिएट हो आने वाले टाइम में, ठीक है, ये देश टूट जाएगा, बड़ी मुश्किल से हम देश को कौन सा एक यूनिफाइड नेशन बनाया है, अगर स्टेट के पास हम ज़्यादा पावर दे देते हैं एज फाउंड इन अदर फेडरल कंट्रीज लाइक यूएसए ऑस्ट्रेलिया फॉर दैट मैटर राइट, तो ये देश इंटैक्ट नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ कौन से फिसी पेरेस, क्या बोल रहे फिसी पेरेस या डिसइंटेग्रेटिंग फिसी पेरेस होते या सेंट्री फ्यूगल, ऐसी टेंडेंसीज बहुत ज़्यादा हैं हमारे देश में, यहाँ देश के टुकड़े टुकड़े हो सकते हैं और वो पॉसिबिलिटी हम दोबारा क्रिएट नहीं करना चाहते, बड़ी मुश्किल से ये देश हमने यूनाइट किया, ठीक है, एंड दिस वॉज द रीजन दैट Constitution makers deliberately provided several such provisions in the Constitution, which prima facie, remember, देखने में center को powerful बनाते हैं, but इसका मतलब ये नहीं है कि it goes against the spirit of federalism. Federalism को हमने protect किया है. Federalism actually एक functional concept है rather than structural. कि functioning में state की autonomy है कि नहीं है, तो हम बोले कि yes, states are absolutely autonomous
autonomous entities under the constitution. They have been given separate area of operation, separate resources to supplement their responsibilities, right? Separate identity hai unki constitution mein. So they are not agents of the center, but state allege karti hai phir bhi, kya kehte hai ki हमारे अगेंस्ट धक्का करता है, पंजाबी में कहते हैं धक्का करता है सेंटर, हमारे अगेंस्ट धक्का करता है सेंटर, और पर्टिकुलरली अपोजिशन रूल स्टेट। इसलिए हम चाहते हैं कि ये जो सेंटर स्टेट के रिलेशनशिप पर्टिकुलरली हैं, इसको दोबारा रीड्राफ्ट किया जाए, रादर पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा लिखा जाए। नाउ वी शैल बी एग्जामिनिंग इन टूडेज इशू वेदर इट इज पॉसिबल और फिजिबल टू रीराइट द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, अगर पॉसिबल है तो वो आपने रीजन बताने हैं, अगर नहीं पॉसिबल है या नहीं फिजिबल है वो रीजन आपने बताने हैं। नाउ What according to you, is it feasible to write a constitution, rewrite a constitution? कोई भी एक solid reason बताइए कि नहीं possible है या possible है? Yes, anyone? सर बना तो सकते हैं, इतना detail दोबारा नहीं बनेगा ना? बना तो सकते हैं, इतना अच्छा और detail दोबारा नहीं बनेगा। Detail तो बन सकता है, क्यों नहीं? Detail बन सकता है, rather आप तो पहले तो typewriter होते थे, अब तो हमारे पास ऐसी technique आ गई है, हम बोलेंगे यहाँ लिखा जाएगा, वो तो कोई बात नहीं है, detail भी बन सकता है। Problem कहाँ है? गुड, बन तो सकता है, भले इतना डिटेल नहीं बनेगा, ये कोई लॉजिक नहीं है ना, डिटेल अभी भी बन सकता है, ऐसी बात नहीं है। ठीक है, बट एनी रैशनल आर्ग्यूमेंट कैन यू पुट फॉरवर्ड, राइट, विच कैन कम इन द वे ऑफ री राइटिंग एन इक्वल। भाई साहब समझ आ रहा है, अपन गल कर रहे हैं कि दोबारा संविधान लिखा जाता है कि नहीं जाए। ठीक है, अपन ये गल कर रहे हैं। ठीक है, ठीक, कैन वी री राइट ए कॉन्स्टिट्यूशन विच वी हैव ड्राफ्टेड अराउंड 70 ईयर्स एगो, 1949 में हमने कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था। नाउ द डिबेट हैज अगेंस्ट स्टार्टेड इन दिस कंट्री, पर्टिकुलरली किस कॉन्टेक्स्ट में? अपोजिशन रूल स्टेट्स। अपोजिशन रूल स्टेट आपको पता है, पूरा साउथ तो अपोजिशन रूल ही है। ठीक है, साउथ से ही ये डिमांड चली, पहली बार भी साउथ से डिमांड चली थी 1967 में, फोर्थ जनरल इलेक्शन के बाद तमिलनाडु में डीएमके पार्टी पावर में आती है। अदरवाइज पहले क्या होता था, कांग्रेस सिस्टम होता था, सारे देश में कौन रूल करता था? कांग्रेस। तो पहली बार डिमांड शुरू हुई थी, राजमन्नर कमेटी तभी सेटअप की थी। राजमन्नर कमेटी के बाद हमने सेंटर स्टेट, हे फर्स्ट ऑफ ऑल डू यू नो सेंटर स्टेट रिलेशंस? हाँ, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, सेंटर और स्टेट की। ठीक है, तो सेंटर स्टेट रिलेशंस को एग्जामिन करने के लिए बहुत से कमीशन सेटअप किए गए विद द पैसेज ऑफ टाइम, सो दैट यहाँ यहाँ प्रॉब्लम है, यहाँ यहाँ स्टेट ये फील करती हैं कि हमारे अगेंस्ट धक्का किया जाता है, राइट, हमारे अगेंस्ट सेंटर पावर मिसयूज करता है, उनको रीलुक किया जाए। ठीक है, एंड दैट्स वाई आफ्टर राजमन्नर कमेटी, दैट वॉज द फर्स्ट वन इन 1969, वी डिड सेट अप ए वेरी एम्बिशियस एंड वेरी एलेबोरेट कमीशन इन दिस कंट्री। सरकारी कमीशन नाम सुना होगा आपको, क्वेश्चन पूछा जाता है, सरकारी कमीशन 1983 विच सबमिटेड इस रिपोर्ट समवेयर इन 1988, राइट। देन वी हैड एमएम पुंछे कमीशन अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, राइट, एंड देन इन द ईयर 2000 ड्यूरिंग एनडीए गवर्नमेंट्स रिजीम वी ऑल्सो सेट अप ए नेशनल कमीशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, बट अनफॉर्चुनेटली विद द पैसेज ऑफ टाइम नो गवर्नमेंट पेड एनी हीड टू दीज रिकमेंडेशंस, कोई तवज्जो जिसको कहते हैं, कोई इंटेंशन इन रिकमेंडेशंस को नहीं दी गई, राइट, और वो सिस्टम जो हमारा था वही चलता आया, और आज तक कोई भी रिकमेंडेशन इम्प्लीमेंट नहीं की है, देयर बाई मेकिंग द स्टेट्स फील दैट वी आर स्टिल बुलडोज्ड बाई, वी आर स्टिल ओवर पावर्ड बाई द सेंटर। ठीक है, अभी भी सेंटर हमारे अगेंस्ट पावर मिस यूज करता है। इज दैट क्लियर? Now, you have to answer this question which I have just raised. Yes, can we write a new constitution, by the way? Yes, sir. What is your argument? Is it possible to write a constitution? Jo aapka argument tha, theek hai, I agree, we can write it, but itna kam, itna detail yaar, ye koi argument, theek hai, hum keh sakte itna detail, but phir bhi, koi solid argument. Koi bhi solid argument. Yes, can you give? That the demand has arisen from the states where the government is different. Different, that's right. So this scenario can be the other way around also. So sir, फिर अब जैसे उन्होंने आज एक demand raise करी है, even though the other states do not have such demands right now. That's right. When we started after the constitution, so they will feel that our demands can also be met. So there will be a list of demands firstly. And secondly, sir, this might result that there will be different mini constitutions. गुड क्वेश्चन, गुड आंसर, गुड एक्सप्लेनेशन। इसका मतलब यह है कि इन टूडे सिनेरियो री राइटिंग ए कॉन्स्टिट्यूशन इज ए प्रॉब्लमेटिक एक्सरसाइज, इट्स ए प्रॉब्लम, इट्स ए प्रॉब्लमेटिक एक्सरसाइज इन द सेंस दैट
फ्रॉम एवरी पार्ट ऑफ द कंट्री, जो भी स्टेट्स होंगी दे विल हैव डिफरेंट डिमांड्स एंड देर इज नो अकोमोडेशन एंड पॉसिबिलिटी ऑफ कंसेंसस कंसेंसस बिकॉज सभी गवर्नमेंट जो हैं, सभी पोलिटिकल पार्टी जहाँ जहाँ भी रूल कर रही हैं वो पॉलिटिक्स करती हैं, नेशनल इंटरेस्ट नहीं देखती, ठीक है। आर कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हु ड्राफ्टेड दिस कॉन्स्टिट्यूशन अराउंड 70 ईयर्स बैक, दैट वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इवेंट ऑफ इंडियन हिस्ट्री, wherein the constitution was written by consensus, by accommodation, by agreement of all. They shed their political differences side par rakh diye aur desh ka hit socha, samjhe, desh ka hit socha, unhone national interest ke basis pe unhone is samvidhan ko likha jo ki aaj ki date mein hum expect nahi kar sakte politicians se, because har region apne apne demand leke aayega aur wahan conflict chaos ho jayega, theek hai, right? National interest nahi dekhenge, theek hai. For example, ab hum ye baat kar rahe ki जो अपोजिशन रूल स्टेट्स हैं वो अपनी डिमांड लेके आएंगे, ठीक है, वो बोलेंगे हमें इतनी पावर चाहिए, बाहर में जाए देश, बाहर में जाए बाकी दूसरे रीजन्स, हमें ये पावर चाहिए, हमें इतने रिसोर्सेज चाहिए, एग्जैक्टली राइट, हमारे पास ये सब्जेक्ट्स हमारे पास होने चाहिए सो दैट हम उस पर लॉ बना सकें या उस पर हम यू नो कोई भी पॉलिसी बना सकें जो कि शायद नैरो प्रिज्म से देख रही होंगी वो स्टेट रादर देन फ्रॉम द लार्जर कैनवस ऑफ द नेशनल इंटरेस्ट, इसलिए प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। सेकंडली दिस इज व्हाट आई एम सी वही तो मैं कह रहा हूं, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इतना एंड्यूरिंग और सक्सेसफुल डॉक्यूमेंट क्यों रहा, ठीक है, हमारा संविधान जो है, दुनिया के सारे कॉन्स्टिट्यूशन फेल हुए, ठीक है, एक्सेप्ट यूएस एंड यू नो अदर डेमोक्रेसी, डीप रूटेड डेमोक्रेटिक ट्रेडिशंस थे वहाँ कॉन्स्टिट्यूशन सक्सेसफुल इसी वजह से हुए क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशन अकोमोडेटिव थे, उन्होंने सभी कम्युनिटी का इंटरेस्ट को अकोमोडेट किया, सबको एडजस्ट किया, राइट, एग्जैक्टली सबको एडजस्ट किया, यू नो कंसेंसस के बेसिस पे उस कॉन्स्टिट्यूशन को लिखा जो कि आज की डेट में पॉसिबल नहीं है, बिकॉज आज की डेट में जो पोलिटिकल पार्टी, इवन द पीपल हु वुड बी इलेक्टेड बाई अस टू रिप्रेजेंट इन ए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है, जैसे एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने यू नो क्या अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट किया, दे विल लुक व्हाट फ्रॉम द नैरो प्रिज्म ऑफ नैरो इंटरेस्ट, सेल्फ इंटरेस्ट रादर देन द ब्रॉडर नेशनल इंटरेस्ट, इसलिए यू नो ये कैरेक्टर आज की डेट में एक्सपेक्ट करना मुश्किल है, राइट। सिमिलरली द काइंड ऑफ लेबर, राइट, एंड यू नो हार्ड वर्क विच वॉज डन बाई कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन लिखा, राइट, इवन दो 5 मिनट भी अगर वेस्ट हो जाते तो नेक्स्ट टाइम वो 5 मिनट अर्ली कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को मीटिंग को समन करके जल्दी, सो दैट वो 5 मिनट जो पिछले दिन एडजस्ट हुए थे उसको वेस्ट हुए थे उसको एडजस्ट कर सके। आज की डेट में ये कैरेक्टर भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता किसके द मेंबर द पोलिटिकल लीडर्स, राइट, हु वुड बी रिप्रेजेंटिंग अस इन द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, राइट, कीपिंग इन व्यू द फैक्ट दैट द मेंबर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली या पार्लियामेंट स्पोर्ट्स उसी के दे अगेन ऑपरेट ऑन पार्टी लाइन्स, वो पार्टी लाइन्स पे काम करते हैं रादर देन, ठीक है, फ्रॉम द लार्जर परस्पेक्टिव पार्टी लाइन्स पे काम करते हैं, इज दैट क्लियर, ठीक है, तो पार्टी लाइन्स पे वो नेशनल इंटरेस्ट को बिल्कुल भी ध्यान नहीं देंगे, वो पार्टी की डायरेक्शंस के बेसिस पे हाउस में वोट करेंगे या हाउस में डिबेट करेंगे, राइट, रादर देन फ्रॉम द लार्जर परस्पेक्टिव, ठीक है, राइट, सी द काइंड ऑफ एडजर्नमेंट, आप हमारे पार्लियामेंट में इतनी एडजर्नमेंट, अगर हम पार्लियामेंट को इक्वेट करते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से, सपोज पार्लियामेंट हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, सी द कल्चर ऑफ द पार्लियामेंट, सी द प्रोसीडिंग्स ऑफ द पार्लियामेंट, यू नो सी द एडजर्नमेंट, राइट, डिसरप्शन दैट हैज बिकम द ऑर्डर ऑफ द डे, राइट, इन द वर्किंग ऑफ द पार्लियामेंट, स्टेट लेजिस्लेचर तो आपको पता ही है, बट पार्लियामेंट भी डिसरप्शन एडजर्नमेंट आपको डिसरप्शन इज द नॉर्म, हैज बिकम द नॉर्म, ठीक है, अंडर दिस क्यों क्यों बिकॉज दे ऑपरेट ऑन पार्टी लाइन्स पर ऑपरेट करते हैं, दिस कैन नॉट बी एक्सपेक्टेड, ठीक है, फ्रॉम आर रिप्रेजेंटेटिव इन द प्रेजेंट सिनेरियो हु ऑपरेट ऑन पार्टी लाइन्स टू ड्राफ्ट ए कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द होल कंट्री, मीनिंग दैट एट द एंड ऑफ द डे इसका कहने का मतलब है कि इट इज ओनली द कैरेक्टर एंड द विजडम, इज नॉट ओनली द विजडम बट द कैरेक्टर ऑफ द पीपल हु अल्टीमेटली असेंबल इन ए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हु ड्राफ्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, राइट, दैट डिफाइंड ए कॉन्स्टिट्यूशन बिकमिंग एन इंड्यूरिंग डॉक्यूमेंट, यू नो कि लॉन्ग टर्म तक चलने वाला डॉक्यूमेंट तभी होता है जब सभी कंसेंसस से काम करते हैं, राइट, अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस को छोड़ देते हैं और देश के हित में काम करते हैं,
बट आज की डेट में वो कैरेक्टर एक्सपेक्ट करना मुश्किल है कॉन्स्टिट्यूएंट, चाहे जो मर्जी कर लो राइट, अगर हम कोई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाते हैं. सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है व्हेन डॉक्टर बी आर अम्बेडकर हु वॉज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी, तो आपको पता ही होगा ठीक है, दैट वॉज सेटअप इन 29 अगस्त 1947 राइट. ही बिलोंग टू नो पोलिटिकल पार्टी ठीक है. अगर आज की डेट में आप समझ लो कि एक ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन आपने है, तो जो पार्टी बीजेपी के पावर में है वो अपना बीजेपी का बंदा ही लेके आएगी ठीक है. डॉक्टर बी आर अम्बेडकर वॉज नॉन पोलिटिकल पर्सन वैन ही वॉज इलेक्टेड एज ए चेयरमैन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, किसी पार्टी को बिलोंग नहीं करते थे ठीक है. इनफैक्ट इट्स डॉक्टर अम्बेडकर हु इज कंसिडर्ड द फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आर्किटेक्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ही बिलोंग टू नो पोलिटिकल पार्टी ठीक है. ही वॉज नीदर ए कांग्रेसमैन राइट, नॉट एनी पोलिटिकल एफिलिएशन राइट. इनफैक्ट ही वॉज रिकमेंडेड बाई महात्मा गांधी दैट इन द एरिना ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग बी आर अम्बेडकर इज द ओनली सुटेबल पर्सन, एंड दैट्स वाई ही वॉज इलेक्टेड फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रॉम बंगाल कॉन्स्टिट्यूएंसी विच वेंट टू पाकिस्तान लेटर ऑन ठीक है. जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया तो पहले तो इलेक्शन अम्बेडकर की कहाँ होती है, बंगाल कॉन्स्टिट्यूएंसी से होती है ठीक है. आपको पता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारी जब इलेक्ट हुई थी वो इनडायरेक्टली हुई थी. दिस हैपन इन द स्टेट ऑफ जे एंड के ऑल्सो वैन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज इलेक्टेड इन द स्टेट ऑफ जे एंड के विच ड्राफ्टेड इट्स ओन कॉन्स्टिट्यूशन. सो वैन आफ्टर द पार्टीशन ऑफ द कंट्री द कॉन्स्टिट्यूएंट जो कॉन्स्टिट्यूएंसी जहाँ से अम्बेडकर जी इलेक्ट हुए थे वो पाकिस्तान में चलेगी. ही वॉज अगेन इलेक्टेड बाई कंसेंसस ऑफ ऑल, ही बिलोंग टू नो पोलिटिकल पार्टी. कभी हो सकता है ऐसा, सभी के कंसेंसस अम्बेडकर जी को बॉम्बे प्रेजिडेंसी से द्वारा इलेक्ट किया गया ठीक है एज ठीक है, बिकॉज कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली पूरी इलेक्टेड बॉडी थी. तो ऐसा भी नहीं हो सकता था कि हम अम्बेडकर जी को नॉमिनेट कर सकते थे, इलेक्ट तो करना था. बट सी द कंसेंसस अमंग द मेंबर्स, कितने विजडम और कितने दूरगामी सोच के लोग थे ठीक है, जिन्होंने पोलिटिकल डिफरेंसेस, ही बिलोंग टू नो पार्टी, आज की डेट में एक्सपेक्ट हो सकता है. तो कहने का मतलब आज की डेट में सबसे बड़ी है बैंकरप्सी ऑफ व्हाट, कैरेक्टर. जो कैरेक्टर की बैंकरप्सी है राइट, उसके बेसिस पे अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन लिखते भी हैं तो उसकी लेजिटिमेसी नहीं होगी जो कॉन्स्टिट्यूशन हम 70 ईयर्स पहले लिख चुके हैं. जितनी लेजिटिमेसी, अकोमोडेटिव कंसेंसस राइट एंड द कैरेक्टर ऑफ द पीपल हु कंपोज द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, दिस इज द प्रॉब्लम ऑफ राइटिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन ठीक है. अम्बेडकर मैंने बेस्ट एग्जाम्पल दी थी, तो अम्बेडकर वॉज इलेक्टेड सेकंड टाइम फ्रॉम बॉम्बे प्रेजिडेंसी राइट बाय द यूनैनिमस चॉइस ऑफ एवरी मेंबर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. इतने लोग थे, पार्लियामेंट से भी ज्यादा लोग बैठे थे, सबकी यूनैनिमस चॉइस थी अम्बेडकर जी को चेयरमैन बनाना ड्राफ्टिंग कमेटी का ठीक है राइट, इन स्पाइट ऑफ बींग फ्रॉम ए डाउनट्रॉडन कम्युनिटी ठीक है. ही वॉज फ्रॉम डाउनट्रॉडन कम्युनिटी बट स्टिल ही वॉज इलेक्टेड एज द चेयरमैन ऑफ द ड्राफ्टिंग कमेटी विच एवेंचुअली ड्राफ्टेड दिस कॉन्स्टिट्यूशन एग्जैक्टली ठीक है. तो कितना बड़ा कैरेक्टर था, कितनी बड़ी सोच थी, कितने बड़े यू नो विजन के साथ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जो कि आज की डेट में एक्सपेक्ट करना पॉसिबल था. इसलिए आप कह सकते हो कि देर इज़ नो पॉसिबिलिटी, देर इज़ नो फिजिबिलिटी ऑफ राइटिंग ए कॉन्स्टिट्यूशन. हाँ, जहाँ तक स्टेट की प्रॉब्लम है, जो डिमांड है उसको हम फुलफिल करने के लिए हम यही कर सकते हैं कि जो कमीशन हमने आज तक सेटअप किए हैं और सेंट्रल स्टेट, सारी प्रॉब्लम है सेंट्रल स्टेट रिलेशन से. नो स्टेट इज फीलिंग फॉल अबाउट फंडामेंटल राइट, स्टेट को कोई फंडामेंटल राइट से प्रॉब्लम नहीं है, बोले ये तो होने चाहिए. स्टेट को पार्लियामेंट्री सिस्टम से भी कोई प्रॉब्लम नहीं, होनी चाहिए. स्टेट को प्रॉब्लम है जहां उनकी ऑटोनमी हर्ट होती है, स्पेशली अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर, द एरिया ऑफ आर्टिकल 356 राइट, द डेवोल्यूशन ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्सेज, जिसे कहते हैं सेंट्रल स्टेट रिलेशन में जो फाइनेंशियल डिस्ट्रीब्यूट होते हैं वहां से प्रॉब्लम है, जो कि स्टेट अलाइज करती हैं कि ये हमेशा सेंटर बायस्ड है स्पेशली अगेंस्ट अपोजिशन रूल स्टेट्स. देयरफॉर लेट वी चेंज द एंटायर स्ट्रक्चर ऑफ सेंट्रल स्टेट रिलेशन सो दैट हम इसको रीओरियंट करें और हमारी थोड़ी ऑटोनमी इंटैक्ट हो जाए. दैट्स वाई कितने यू नो अकाली दल रेजोल्यूशन, राजमंडल कमेटी, सरकारिया कमीशन, एमएम पुंची कमीशन, नेशनल कमीशन, तो ये सारे पता होने चाहिए आपको. इसलिए टाइम टू टाइम हमने इन कमीशन को सेटअप किया सो दैट जो स्टेट की डिमांड है ऑटोनॉमी की ठीक है उसको फुलफिल किया जाए. बट ये हम भी कह सकते हैं कि इनकी इन कमीशन की जो रिकमेंडेशन उनको इम्प्लीमेंट करके हम सेंट्रल स्टेट रिलेशन को सुधार सकते हैं. बट द डिमांड दैट कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी रीरिटन इज इम्प्रैक्टिकल एंड इवन नॉन फिजिबल, हो ही नहीं सकती ठीक है. कीपिंग इन व्यू द फैक्ट दैट आपने आपके पास इतना मटेरियल, कीपिंग इन व्यू द फैक्ट दैट द लैक ऑफ कैरेक्टर ठीक है, लैक ऑफ कैरेक्टर एंड बट व्हाट एल्स, और क्या राइट,
ये चीजें अपना समझें कि ये चीज, यही एक प्रॉब्लम है हमारे देश में पॉलिटिशियंस के या लीडर्स के साथ, कि वो लीडर जो उस टाइम थे जो कि नेशनल प्रिज्म से देखते थे रादर देन फ्रॉम द नैरो प्रिज्म ऑफ पार्टीजन पॉलिटिक्स, ठीक है, वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते चाहे जो कुछ वो, उसका कोई उदाहरण देने की भी जरूरत नहीं है, दैट इज रिफ्लेक्टेड ऑलमोस्ट एवरी डे इन द फंक्शनिंग ऑफ द पार्लियामेंट, सी द काइंड ऑफ एडजर्नमेंट, सी द काइंड ऑफ व्हाट वी डिसरप्शंस राइट वी विटनेस इन द फंक्शनिंग ऑफ द पार्लियामेंट एवरी डे, वो किस लिए होती है, बिकॉज दे ऑपरेट ऑन पार्टी लाइन्स, ठीक है, क्योंकि पार्लियामेंट में सारी पॉलिटिक्स पार्टी लाइन्स पे होती है राइट रादर देन नेशनल इंटरेस्ट, exactly see the kind of opposition of example there see the kind of opposition we faced when GST was introduced when GST was being implemented theek hai because congress party jinne oppose karna tha wo usko aur kisi point pe oppose kar rahi thi see the kind of you know agitation you witness whenever any national national interest mein koi interest mein koi step liya jata hai see the kind of opposition there right samay had our constitution makers not been from the nationalistic fervor, अगर वो nationalistic fervor के नहीं होते तो इतना बढ़िया constitution हम कभी नहीं ले सकते, because एक ही principle था उनका, ठीक है, क्या principle था, ठीक है, in spite of differences, national interest ought to be supreme, जितने मर्जी हमें differences, political differences बाहर हो सकते हैं, but जब देश का interest आएगा, national interest supreme हमारे लिए, right, देश का interest national interest and that's why these were the people of great nationalistic ideology okay which is not expected from the politicians or leaders of present generation okay right so hum iska solution way out kya de sakte hain to way out yahi hai ki center state relation mein jahan jahan problem hai the important recommendations given by different commissions and committees right on center state relations unko wholeheartedly ठीक है फॉलो किया जाए इंप्लीमेंट किया जाए सच एज रिगार्डिंग द गवर्नर्स की क्या रिकमेंडेशंस है ठीक है जैसे आपने देखा होगा नेशनल कमीशन टू रिव्यू टू वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा इंपॉर्टेंट कमीशन है हमारे देश में जिसने सेंट्रल स्टेट रिलेशंस को इंप्रूव करने के लिए रिकमेंडेशन दी बट अनफॉर्चुनेटली उनमें से कोई रिकमेंडेशन आज तक फॉलो नहीं हुई यस अर्ज के सैनी सेज यस इट कैन बी रिटन बट इट इज नॉट डूइंग to hamper the integrity of the already made an extensive constitution wow enlightened what next which frame our constitution again yes Digvijay yes we need a constitution body again yeah that can be possible hum constituent assembly bana sakte hain no doubt ek dwara elect karke but us constituent assembly mein log jo jayenge wo kaise act karenge that is the major question theek hai kyunki they are bankrupt in terms of their character because they play politics rather than national interest they look at a particular problem from the narrow prism of what community theek hai partisan you know community interest us pe dekhenge rather than national interest theek hai hamara constitution kyon itna enduring document raha although it was predicted by everyone jaise hamara constitution bana sabne ye keh diya tha ki ye zyada der nahi chalne wala ठीक है ये देश ज़्यादा देर तक इंटेग्रेट नहीं रहने वाला बिकॉज दे वर अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में जिस तरीके से आपने डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया है ये ज़्यादा देर तक नहीं होने बट दे वर नॉट अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट कि इट वॉज दिस अकोमोडेटिव कॉन्स्टिट्यूशन इंक्लूसिव कॉन्स्टिट्यूशन विच बिकेम द मेन रीजन बिहाइंड इट सक्सेस क्योंकि अकोमोडेटिव था वी प्रोवाइडेड and protect the interest under this constitution of every community right which was not hitherto right protected by you know ordinary legislation humne dalit ko bhi rights diye humne tribals ko bhi rights diye theek hai backward classes ko special provision diya dusre log jo the jo vulnerable the unko special protection di isliye ye constitution itna enduring hua exactly I hope this much is sufficient koi doubt aapko theek hai right chaliye hum baat karte hain डिबेट अराउंड ड्राफ्टिंग ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन ठीक है क्योंकि और कोई डिबेट नहीं थी बट ये डिबेट जरूर अराइज हुई तो मैंने कहा व्हाट इज द इशू एंड कॉन्टेक्स्ट क्या है राइट चीफ मिनिस्टर तेलंगाना सेड दैट केसीआर जिसका नाम है आपको पता होगा ठीक है ही बिलोंग्स टू ए रीजनल पार्टी राइट इनफैक्ट ही इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज फाउंडर ऑफ तेलंगाना तेलंगाना स्टेट केम इन टू बींग इन 2014 ओनली Chief Minister Telangana said that the governments at the center over the years have been suppressing the powers of the state so there is a need for a new constitution wo center state relation ka jhagda sara center state relations ka federal relation ka jhagda hai
कि स्टेट ये अलेज करती हैं कि हमारी जो ऑटोनॉमी है राइट वो बुरे तरीके से कंप्रोमाइज़ की है. ठीक है, इनफैक्ट दिस क्वेश्चन वॉज एनालाइज बाई सरकारिया कमीशन ऑल्सो, दिस क्वेश्चन वॉज स्टडीड इन डिटेल बाई पुंछी कमीशन ऑल्सो, एंड इवेंचुअली उनका भी वर्डिक्ट यही था देर इज़ नो नीड ऑफ एनी चेंज इन द स्कीम ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. हाँ, जहाँ जहाँ प्रॉब्लम है, जहाँ जहाँ पावर का मिस यूज़ हुआ है विद द पैसेज ऑफ टाइम, उनको रिव्यू करने की ज़रूरत है, लाइक गवर्नर्स की पावर का. ठीक है, लाइक प्रेजिडेंट रूल की जो कंडीशन है, जैसा गवर्नर कैसे एक्ट करता है, यू नो इन ही एक्ट्स इन ए पार्टिजन मैनर, राइट समय, या फाइनेंशियल रिसोर्सेज के डेवोल्यूशन का, उनको हम रिव्यू कर सकते हैं. बाकी कॉन्स्टिट्यूशन की स्कीम जो फेडरल कैरेक्टर जिस तरीके से बनाया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने, क्वाजी फेडरल जो टिल्ट इसकी दी है, ये जस्टिफाइड है इस देश के लिए, उसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स वर द मैन ऑफ विजन, फार साइटेड विजन, राइट, दे वर अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट कि अगर हम इस क्वाजी फेडरल नेचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चेंज लाते हैं जो कंट्री के लिए, वो देश के लिए डिजास्ट्रस होगा, देश की यूनिटी एंड इंटेग्रिटी. जब देश ही यूनाइटेड नहीं है तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या कर सकता है उसके बाद. इज दैट क्लियर? यस. सो ये व्हाट इज द इशू अंडर टैक्स. चीफ मिनिस्टर तेलंगाना सेड दैट द गवर्नमेंट्स एट द सेंटर ओवर द इयर्स हैव बीन सप्रेसिंग द पावर्स ऑफ द स्टेट, सो देयर इज अ नीड फॉर अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन. ये डिबेट थी. हैज इट रीजन द पास्ट टू, क्या ये डिबेट? तो हम लोग यस, 90 जैसे ही कांग्रेस फोर्थ जनरल इलेक्शन के बाद, जैसे ही कांग्रेस की मोनोपोली टूटी, कांग्रेस की मोनोपोली कहाँ, स्टेट्स. अदरवाइज देर यूज टू बी टाइम अंटिल 1967 व्हेन कांग्रेस पार्टी वाज द ओनली पार्टी रूलिंग एट द सेंटर एज वेल एज इन ऑल द स्टेट्स ऑफ इंडिया. कोई अपोजिशन होने का रीजन ही नहीं था, क्योंकि सेंटर कमांड कंट्रोल कर रही है, तो स्टेट की जो कोई अपोजिशन भी होती थी वो अब्जॉर्ब कर लेते थे उसको, तो अपने अगेंस्ट ही बोल रहा है, राइट. प्रॉब्लम स्टार्ट होती है 67 के बाद, फोर्थ जनरल इलेक्शन के बाद, व्हेन फॉर द फर्स्ट टाइम एन अपोजिशन पार्टी कॉल्ड एज डीएमके, द्रविड़ा मुनेत्रा कजगम, डीएमके पार्टी केम इनटू पावर राइट इन तमिलनाडु फॉर द फर्स्ट टाइम, एंड इट डिमांडेड ए री लुक एट द कॉन्स्टिट्यूशन, कि कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा लिखा जाए, क्योंकि ये जो सेंटर है ये सारी पावर्स जो हमारी जो सप्रेस करती है. ठीक है, बिकॉज सेंटर बिलोंग्स टू डिफरेंट पार्टी राइट, एंड स्टेट बिलोंग टू डिफरेंट पार्टी, इसलिए हमारी ऑटोनॉमी कॉम्प्रोमाइज होती है, और जो हुई भी है नो डाउट. ठीक है, तो इश्यू आपको पता लग गया, तो आपको हैज इट रीजन इन द पास्ट, तो आप लिखते द डिमांड फॉर ड्राफ्टिंग ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, द डिमांड फॉर ड्राफ्टिंग ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन The demand for drafting a new constitution. इन्हीं चीजों को देखो, इन्हीं डिमांड को देखते हुए, विद द पैसेज ऑफ टाइम हमने अलग अलग कमीशन, तो आपको पता होना कमीशन आपके टिप्स में होने चाहिए. एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन भी 67 में पहली बार बनता है, बट वो सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव के एडमिनिस्ट्रेशन करप्शन कैसे खत्म कर रही है वो उनके बारे में बात कर रहा था. कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज लाने के लिए जो बड़े इंपॉर्टेंट कमीशन रहे हैं, जो कमेटीज रही हैं, वो थे राजमन्नर कमेटी, ठीक है, 69 राइट, सरकारिया कमीशन 1983 विच गेव इट्स रिपोर्ट इन 1989, एमएम पुंछी कमीशन 1997, ठीक है, एंड सबसे इंपॉर्टेंट है विच मेड इट्स रिकमेंडेशन रनिंग ओवर 2000 पेजेस, दैट वाज, नाम सुना होगा आपने, एनसीआरडी. ये याद रखना आपने, ये अगर आपने आंसर में आप कर ही भी कोट करोगे राइट, श्योर शॉट यू विल गेट अ वेटेज इन योर आंसर्स. नेशनल कमीशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, इसको एमएम भेंगड़चलैया कमीशन भी कहते हैं, ठीक है. इट वॉज ए वेरी एम्बिशियस कमीशन सेट अप ड्यूरिंग वाजपेयी गवर्नमेंट राइट, अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भेंगड़चलैया, आर एस भेंगड़चलैया, ठीक है, एनसीआरडब्ल्यूसी राइट, 2000 में सेटअप किया. इस कमीशन ने बड़ी इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन दी कि सेंटर स्टेट रिलेशंस को राइट, इनफैक्ट इट स्टडीड द एंटायर कॉन्स्टिट्यूशन. ये नहीं कहा उसने कहा, इसने जहाँ जहाँ इनको लगा कि इसमें कोई थोड़ी बहुत रिव्यू करने के लिए, इनको टर्म ऑफ रेफरेंस क्या थी कि कॉन्स्टिट्यूशन के हर एक प्रोविजन को रिव्यू किया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन के हर एक प्रोविजन को राइट, चैप्टर को रिव्यू किया जाए और अपनी रिकमेंडेशन दो.
ठीक है। तो इस कमीशन ने बड़ी फार रीचिंग रिकमेंडेशन दी, वही आंसर आपके एट द एंड ऑफ द डे आना चाहिए आपके कि इट इज़ बेटर टू इंप्लीमेंट द रिकमेंडेशन ऑफ नेशनल कमीशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन स्पेशली इन द एरिया ऑफ सेंटर स्टेट रिलेशंस इन ऑर्डर टू इम्प्रूव सेंटर स्टेट रिलेशंस सो दैट ऐसी डिमांड कभी अराइज ना हो। ठीक है, बाकी सारे कमीशन को आप रेफर कर सकते हो बट सभी कमीशन की रिकमेंडेशन बड़ी फार रीचिंग थी, बट सबसे बेस्ट रिकमेंडेशन नेशनल कमीशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। हर एक चैप्टर को उन्होंने स्टडी किया राइट, और हर एक कॉन्स्टिट्यूशन के चैप्टर के बेसिस पे इन्होंने रिकमेंडेशन दी राइट। कुछ हमने इम्प्लीमेंट की है इसकी, कुछ तो हमने नहीं इम्प्लीमेंट की जो हम कर ही नहीं सकते, जैसे राइट इट गेव अ वेरी इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन रिगार्डिंग द अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर। ये नहीं कहा ना कि गवर्नर को इलेक्ट होना चाहिए, गवर्नर जो स्टेट में है उसको अपॉइंटेड ही रखो, बट एटलीस्ट गवर्नर मस्ट बी अपॉइंटेड बाई ए कमेटी सो दैट गवर्नर एक्सेप्टेबल हो। अदरवाइज आज की डेट में तो एजेंट की तरह किसी को भी, आज की डेट में गवर्नर कैसे अपॉइंट होता है? ठीक है, एनीवन हु हैज लिव्ड हिज एज टू बी इन पॉलिटिक्स, मेरा मतलब राजभवन आर बीइंग कन्वर्टेड टू ओल्ड एज होम्स। जो भी पार्टी का लीडर जो कहीं भी अब फिट नहीं होता उसको गवर्नर बना देते हैं राइट। इट रिकमेंडेड दैट गवर्नर मस्ट बी फ्रॉम सम प्रोमिनेंस यू नो बैकग्राउंड, लेट से एजुकेशन राइट, लेट से रिसर्च राइट, इंस्टेड ऑफ बीइंग फ्रॉम अ रिटायर्ड पॉलिटिशियन बैकग्राउंड जो कि हमेशा सेंटर के कहने पे उसके डिक्टेट पे काम करेगा। ठीक है, तो हम ऐसा गवर्नर क्यों नहीं अपॉइंट कर सकते जो कि बेचारा नॉन पॉलिटिशियन हो? ठीक है, क्यों नहीं आते, बट किसी ने फॉलो नहीं की। ठीक है, एंड सेकेंडली लेट दिस गवर्नर बी अपॉइंटेड बाई ए कमेटी हेडेड बाई प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, लीडर ऑफ अपोजिशन भी हो उसमें, स्पीकर भी हो, होम मिनिस्टर भी हो राइट, और स्टेट के चीफ मिनिस्टर भी हो उस कमेटी में, सो दैट ही कुड बी हैप्पीली एक्सेप्टेबल। ठीक है, बट वो करने को तैयार नहीं है कोई। ठीक है, तो इंस्टेड ऑफ रीराइटिंग ए कॉन्स्टिट्यूशन जो कि एक फॉरफेस्ट डिमांड है जो फुलफिल नहीं हो सकती, तो हमारे पास सोल्यूशन क्या है? लेट बी फॉलो राइट एंड इम्प्लीमेंट द रिकमेंडेशंस गिवन बाय डिफरेंट कमीशंस राइट ऑन सेंटर स्टेट रिलेशंस एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली दिस वन। यही मैंने वे फॉरवर्ड में कंक्लूड किया, गॉट इट? ठीक है, कौन सा? नेशनल कमीशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, यहाँ सेंटर स्टेट रिलेशंस में प्रॉब्लम आती है। देखो, कॉन्स्टिट्यूशन लिखने की डिमांड तभी राइज होती है जब स्टेट ये फील करती है कि सेंटर धक्का करता है हमारे साथ, हमारे बाइस्ड है, मतलब वी आर गिवन ए स्टेप मदरली ट्रीटमेंट, और होती भी हम, तभी तो ये कर रहे हैं। ठीक है, और ये बोलेगा पंजाब का चीफ मिनिस्टर भी बोलेगा, कल को बंगाल की चीफ मिनिस्टर तो बोलती है राइट। ठीक है, जो भी अपोजिशन वो ऐसे बोलेगा कि वो कहते हैं कि वो कहते हैं कि भाई हमारे अगेंस्ट धक्का होता है, गवर्नर जानबूझ के राइट हमारे सिर पे थोप दिया जाता है सेंटर से, उसको कौन से सेंटर से डायरेक्शन आती जाती है कि तंग करना है वो तंग करता रहे। देख ले, ये इस तरीके से वो करना है आल दो राइट, बड़ा अच्छा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स को ये पता था ऐसा हो सकता है, इसलिए वो बड़े समझदार थे। उन्होंने फाइनेंशियल डेवोल्यूशन के लिए इसलिए एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी सेटअप की जिसको फाइनेंस कमीशन कहते हैं। फाइनेंस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस देने का पर्पज यही था कि स्टेट अलर्ज ना करे कि जो पैसा डिस्ट्रीब्यूट करने वाली एजेंसी वो सेंटर की है। ठीक है, सेंटर का एजेंट है। ठीक है, इसलिए उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस दिया। ठीक है, दे वर अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट। ठीक है, तो कहने का मतलब हमारे देश में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जब होगा तभी इस देश में कोई डिफरेंसेस नहीं होंगे सेंटर और स्टेट के बीच में। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म ही एक तलिस्मा है। ठीक है, इस देश में सेंटर और स्टेट के रिलेशंस को इम्प्रूव करने का, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म तभी होगा अगर हम जहाँ जहाँ खराबी है, जहाँ जहाँ प्रॉब्लम है उनको एड्रेस करते हैं, और उनको एड्रेस करने का तरीका हमारे पास है कौन सा? टू इंप्लीमेंट द रिकमेंडेशंस ऑफ वेरियस कमीशंस स्पेशली दिस वन। ये मैं आपको एंड में डिस्कस करूँ, जैसे मैंने गवर्नर की एग्जाम्पल बताया। ठीक है, इंटर स्टेट काउंसिल क्या होना, जो भी डिस्प्यूट है आप अपोजिशन स्टेट्स को बुला के कंसल्टेशन मैकेनिज्म से आपस में टेबल पे चाय पे बैठ के राइट डिस्कस करें इंस्टेड ऑफ टेकिंग दोज इश्यूज टू द सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, वो भी तो इसलिए मैकेनिज्म बनाया बिकॉज नो वन इज सीरियस अबाउट इंटर स्टेट काउंसिल, दैट्स व्हाई इट हैज नॉट बीन एक्टिवाइज्ड। ठीक है राइट, इंटर स्टेट काउंसिल बनाया ही मैकेनिज्म इसलिए था अंडर आर्टिकल 263 दैट इट विल एक्ट एज ए कंसल्टेटिव मैकेनिज्म, निगोसिएशन का मैकेनिज्म एक्ट करेगा राइट, विच इज एक्स्ट्रा लीगल, कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं है, आप आपस में सेटल करो। एग्जैक्टली, ठीक है, तो जब ये चीज़ें नहीं इंप्लीमेंट होगी तो ये डिमांड तो चलेगी किसकी? स्टेट की तरफ से कि कॉन्स्टिट्यूशन को दोबारा ड्राफ्ट किया जाए। एग्जैक्टली, ठीक है, ऑल दो वी हैव कंक्लूडेड दैट इट इज़ नॉट फिजिबल टू राइट दैट। ठीक है, फिजिबल टू एक्सेप्ट दैट, यस। तो आपका दिस डिमांड हैज रीजन इन द पास्ट टू, स्पेशली व्हेन
द अपोजिशन पार्टीज स्टार्टेड कमिंग टू पावर इन डिफरेंट स्टेट्स opposition parties started coming to power in different states. ठीक है, पहले क्या था, सिर्फ कांग्रेस होती थी. ठीक है, this happened after the fourth general election. When DMK which is still in power in Tamil Nadu, abhi Tamil Nadu mein power DMK mein hai, right? When DMK came to power in the state of Tamil Nadu, which demanded not only a fresh look at the center state relations, but even demanding a new constitution. Right? To look into this demand. क्योंकि ये बहुत बार issue arise होता है हमारे देश में, इसलिए हमने इस topic को discuss किया. तो कभी भी आपको ऐसा question पूछा जाता है कि right? How has our constitution worked? ठीक है, आपको question ऐसा आता है, right? Evaluate the working of Indian constitution since its enactment. Evaluate the working of Indian constitution since its enactment. Question लिख सकते हो आप. ठीक है, question लिख दिया at the end of the. The working of Indian constitution since its enactment. Is the demand for writing a new constitution justified? Mails का question है, is the demand for writing a new constitution justified? ठीक है जी, तो आपको पूरा आंसर पहले तो evaluate करना है कि how has Indian constitution worked. ठीक है, इसमें चाहे अंबेडकर जी की statement को भी quote कर सकते हो. When he said that in the Constituent Assembly on the last working day of the Constituent Assembly, last working day, when he said that, right, if Constitution of India gets derailed, when Ambedkar said that, if the Constitution of India gets derailed, then don't blame the Constitution. ठीक है, what we have to blame is that man was wild. आदमी खराब है जो Constitution को, people जो work कर रहे हैं Constitution, जो हमारे कौन, जो हमारे नेता लोग संविधान के अंडर काम करते हैं, वो खराब है. ठीक है, when Constitution of India gets derailed, don't blame the Constitution. What we have to blame, किसको, is the man was vile, V-I-L-E. ठीक है, समझे. तो जितनी भी प्रॉब्लम इस Constitution में हुई है, Constitution का कोई कसूर नहीं. Constitution is permeated with the spirit of constitutional morality that we have discussed. प्रॉब्लम यह है कि जो लोग पावर में, सत्ता में होते हैं, पावर में होते हैं, वो संविधान का मिसयूज करते हैं. गवर्नर का ऑफिस इज नॉट मेंट फॉर मिसयूज. गवर्नर को अपॉइंटेड बनाने का कोई रीजन था कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स के परसेप्शन में, राइट. बट उन्होंने ये कभी नहीं सोचा था कि आप लोग जो नेता लोग हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन की मोरालिटी के अगेंस्ट काम करेंगे, और गवर्नर भी ऐसा ही आदमी होगा. ठीक है, क्योंकि वो ऐसा होगा क्योंकि रिटायर्ड पॉलिटिशियन है, राइट. वो भी सेंटर की डायरेक्शन पर काम करेगा, बिकॉज सबसे उन्होंने क्या एक्सपेक्ट किया था, कॉन्स्टिट्यूशन मोरालिटी, जो वैल्यूज हैं कॉन्स्टिट्यूशन की. ठीक है, गवर्नर, राइट, इज नॉट अल्टीमेटली एन एम्प्लाई ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. जो अपॉइंट होता है गवर्नर, उसको समझना चाहिए कि मैं कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लाई नहीं हूँ, मैं एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट को होल्ड कर रहा हूँ.
ठीक है, इसलिए जो गलत बात मुझे कहते हैं, आई एम रेडी टू सेक्रीफाइस माई ऑफिस एज आर प्रेजिडेंट डिड इट. प्रेजिडेंट रिफ्यूज टू साइन द बिल पास ड्यूरिंग UPA's time. APJ refused to sign the bill. This bill is arbitrary. It is unconstitutional. I am not going to sign it. Okay? But he was bound by constitutional restrictions. कि constitution में ये लिखा है कि president के पास कोई bill आएगा, ठीक है, तो second time तो उसको sign करना ही है. तो he reluctantly signed it because it is according to the constitution. But he pointed out the glaring inadequacies of that bill. कि ये bill unconstitutional है. ठीक है, आप ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में अपने ऑफिस को बचाने के लिए ऐसे बिल पास करके मेरे पास ले आते हो. आई एम नॉट गोइंग टू साइन इट. रिजेक्टेड इट. तो कॉन्स्टिट्यूशन मोरालिटी है ना, ऐसे लोग अगर गवर्नर भी ऐसा काम करेगा तो कोई प्रॉब्लम आएगी ही. एग्जैक्टली. ठीक है, यही तो मैं आपको कैरेक्टर की बात कर रहा था कि एथिक्स एंड मोरालिटी दे यूज टू बी द थिंग्स ऑफ द पास्ट. ये वही लोगों के पास थी जो हमारे ओरिजिनल फाउंडिंग फादर्स थे. उसके बाद तो देर इज टोटली बैंकरप्सी in the moral standards and ethical conduct of the people who are occupying the positions of power. उनमें ये character खराब हो गया. इसलिए character की कमी होने की वजह से हम एक enduring inclusive constitution भी नहीं लिख सकते. Is that clear? ठीक है, नहीं लिख सकते. क्या यहाँ main purpose क्या है? Politics rather than national interest. Got it? Is that है ना, एक justifiable argument है ना, जस्टिफाइबल आर्ग्यूमेंट है ना. आप देखो ना कैसे कैसे कानून, कैसे कैसे कानून आप बना देते हैं जस्ट टू प्रोटेक्ट. राइट, यू कैन हाईलाइट सो मैनी ग्लेरिंग इन एडिक्वेसीज इन आर यू नो सिस्टम. राइट, इन स्पाइट ऑफ सेवरल डायरेक्शन, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, इन स्पाइट ऑफ सेवरल डायरेक्शन फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट टू डील विद क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, कि क्रिमिनल्स को पॉलिटिक्स से बाहर किया जाए, स्पेशली राइट दोज क्रिमिनल्स हु आर चार्ज्ड अंडर सीनियस क्राइम्स. राइट, बट हैव यू विटनेस्ड एनी लॉ ऑन दैट? Despite repeated reminders, direction भी कह सकते हो, suggestions by our Supreme Court, कोई कानून बना आज तक? Rather Supreme Court की judgment के against कानून बना दिया उन्होंने, section 33 representation of people act में डाल दिया और ये लिख दिया कि जो कुछ Supreme Court ने कहा है वो apply नहीं होगा, ऐसे कर दिया, उसको overrule कर दिया. Section 33A, ये Supreme Court की judgment के basis पे add की थी और ये लिख दिया कि जो कुछ इस एक्ट में बताया गया है सिर्फ वही डिस्क्लोज करने की जरूरत है जो कोर्ट ने, किसी ने भी कहा है वो हमें इंक्लूड, ऐसा कर दिया कि हमें इंप्लीमेंट करने के लिए. दैट्स वाई इट इज वेरी सैड स्टेट ऑफ अफेयर्स इन इंडिया कि पार्लियामेंट में 2019 की जनरल इलेक्शन में 43% क्रिमिनल बैठे हैं. 43% कितने? 43% इज अ ह्यूज नंबर ऑफ क्रिमिनल्स हु आर लॉ मेकर्स. इट मीन्स इट इज एन आयरनी ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी दैट लॉ ब्रेकर्स आर द लॉ मेकर्स. जो लॉ ब्रेकर्स हैं, ठीक है, इतने सीरियस क्राइम्स में वो चार्ज हैं. लालू प्रसाद यादव की देखो कितनी कन्विक्शन होती रह रही है उसकी. राइट, कैसा इडियट है, उसने तो पूरा देश ही लूट लिया. ठीक है, अब रेलवे में पे क्या क्या स्कैम किए हैं उसने, वो तो तब के किए हैं उसने, वाइल ही वॉज द चीफ मिनिस्टर. राइट, ही वॉज कन्विक्टेड रिसेंटली फिफ्थ टाइम. ओ माई गॉड, अभी रेलवे जब मिनिस्टर था उस वक्त मैंने क्या क्या कांड किया वो तो बाद में पता लगेगा. ठीक है, एक सुखराम जी थे हमारे, वो टेलीकॉम मिनिस्टर थे. राइट, हिमाचल के थे, उनके तो पिल्लों से लेकर टॉयलेट तक पैसे ही पैसे निकले. ठीक है, वो यू नो देयर वाज वन वेरी फेमस कार्टून दैट वाज पॉपुलराइज्ड. राइट, ही वाज सर्चिंग फॉर ए पीस ऑफ पेपर. राइट, एंड ही वाज कॉलिंग हिज सेक्रेटरी टू प्लीज प्रोवाइड मी अ पीस ऑफ पेपर सो एज टू एनेबल मी टू जॉट डाउन सम पॉइंट्स इन माय डिफेंस. क्योंकि करेंसी करेंसी है, पेपर भी नहीं मिल रहा, आगे पीछे पैसे ही है, कागज पे लिखूं कहां. ठीक है, सो दिस वॉज द स्टेट ऑफ अफेयर्स ऑफ आर पोलिटिकल लीडर्स. टेलीकॉम स्कैम इससे बड़ा स्कैम, देन इज द कॉमनवेल्थ स्कैम. राइट, समय वो तो सब कुछ ही बेच गया. ठीक है, कॉमनवेल्थ स्कैम, कितने स्कैम हुए हमारे देश इन लीडर्स की वजह से. टेलीकॉम स्कैम, कॉमनवेल्थ स्कैम, फॉर्डर स्कैम. राइट, देयर वाज सम यू नो टू ब्रदर्स, मरन ब्रदर्स, यू नो वन ऑफ देम स्टिल इन द पार्लियामेंट. ठीक है, अभी भी वो लोकसभा में है. राइट, उसने तो BSNL के पूरे जो ब्रॉडबैंड जो होते वही बेच दिए. राइट, उसने तो वही बेच दिए बारो बारी. एग्जैक्टली, तो दिस इज द ट्रेजेडी. कोल स्कैम, ठीक है, जिसको हम कोल गेट कहते हैं आज के डेट में, तो एक स्कैम. स्पेक्ट्रम स्कैम, जिसको हम स्पेक्ट्रम स्कैम कहते हैं, तो एक स्कैम नहीं है इन लीडर्स की वजह से. तो कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम लोगों से कि ये एक अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन लिखेंगे? गॉट इट? चलिए, क्या लिखा आपने?
यस वो बिल्कुल है, वो मैंने आपको लिखा है कि ये देखना पड़ेगा. दैट्स बाई कॉन्स्टिट्यूशन की जो क्वाजी फेडरल नेचर है कि सेंटर पावरफुल रहेगा पर्टिकुलरली इन द इंटरेस्ट ऑफ यूनिटी एंड इंटेग्रिटी. ऐसा नहीं है कि स्टेट को अगर हमने सपोज ज़्यादा पावरफुल बना दिया तो वो तो फिर अपने अपने इंटरेस्ट के लिए देश के अगेंस्ट काम करना है. हमारे इंटरनेशनल रिलेशन को खराब कर सकती हैं. तमिलनाडु चाहेगा श्रीलंका के साथ सारे रिलेशन खत्म कर दो, इधर क्लियर. तमिलनाडु तो यही चाहेगा, ठीक है, यही चाहेगा कि श्रीलंका के, क्योंकि हमारे तमिलियन के अगेंस्ट वहां डिस्क्रिमिनेशन होती है, इसलिए यू वी हेयर बाय एंड ऑल रिलेशन विद यू नो श्रीलंका, यू नो दे लुक फ्रॉम द नैरो प्रिज्म ऑफ देयर ओन इंटरेस्ट. तो ये भी प्रॉब्लम है, दैट्स वाई क्वाजी फेडरल होना चाहिए. बट यहां पावर का मिसयूज होता है, सो दैट ऐसी डिमांड नहीं आए हम उसकी बात कर रहे, ठीक है. जहां गवर्नर की पावर्स का बस गवर्नर की अपॉइंटमेंट को लेके इशू है, आर्टिकल 356 प्रेसिडेंट रूल को लेके है, राइट, फाइनेंशियल रिसोर्सेज के डेवोल्यूशन की बात है, हम उनकी बात कर रहे हैं. एग्जैक्टली राइट. अगर ऐसी स्पिरिट है तो कभी भी दिल्ली चीफ मिनिस्टर और लेफ्टिनेंट गवर्नर के बीच में डिस्प्यूट, अदरवाइज सबसे बड़ी न्यूज राइट हमारे देश में दिल्ली चीफ मिनिस्टर और उसकी रहती लेफ्टिनेंट गवर्नर की, बिकॉज दे डोंट फॉलो कॉन्स्टिट्यूशन मोरालिटी. क्वेश्चन तो मोरालिटी का है ना. यस व्हाट टू लुक इनटू दिस डिमांड. राजमिंदर कमेटी ये वॉज सेट अप इन 1969. राजमिंदर कमेटी वॉज अपॉइंटेड 1969 टू लुक इनटू द एस्पेक्ट्स ऑफ स्टेट ऑटोनॉमी and center-state relations. State autonomy and center-state relations. Okay? Okay? Similar commissions were also set up later on. Similar commissions. Center-state relations ko hi review karne ke liye. Similar commissions were also set up. Later on in 1983 by the name of Sarkaria Commission. Lo ji, bilkul ho gaya ji. Matlab idda de commission phir bhi constitute later on. Such commissions were also set up in 1983 by the name of Sarkaria Commission. Kya naam? Sarkaria Commission. ठीक है, ये ऐसे बात कर रहे हैं कि सरकार ने अपॉइंट किया, सरकारिया नाम था इनका जज का, आर एस सरकारिया, जस्टिस सरकारिया. सरकारिया कमीशन 1983, देन एमएम पुंची कमीशन, एमएम पुंची, PUNCHI, एमएम पुंची कमीशन, एंड NCRWC, नेशनल कमीशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. And National Commission to Review the Working of the Constitution. ठीक है, 2000. ठीक है, ये सबसे comprehensive. देखो, MM पुंछी Commission या सरकारिया Commission, ये सिर्फ सेंटर स्टेट रिलेशन को रिव्यू करने के लिए बनाए गए थे. कौन सा? स्टेट की autonomy और उनकी जो allegations हैं उसको study करने के लिए. National Commission to NCRW, ये तो पूरे Constitution को study करने के लिए बनाया था कि review किया जाए इसको. इसलिए National Commission to Review the Working of the Constitution. Review करने के लिए. इट गेव इट्स रिकमेंडेशन ऑन ईच एंड एवरी फैसेट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, हर एक पार्ट पे. फंडामेंटल राइट्स में क्या जो आर्टिकल 21A, इसी के रिकमेंडेशन ऐड किया गया कि राइट टू एजुकेशन ऐड कर दिया जाए. ठीक है, इट रिकमेंडेड सर्टेन फंडामेंटल ड्यूटीज ऑल्सो, जो कि आज डेट में नहीं ऐड हुई है. तो बहुत सी रिकमेंडेशन थी. ओके, चलिए. अच्छा, इससे पहले तो मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है आपको, यू ऑलरेडी अवेयर है, बट आपको एक कम्प्रिहेंसिव नोट्स देने के लिए हम ये बात कर रहे थे कि किसकी बात कर रहे हैं हम, डिबेट अराउंड री राइटिंग ए कॉन्स्टिट्यूशन. अब नेचुरली लॉजिकल क्वेश्चन राइज होता है कि आपको पहले ये तो पता होना चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहा जाता है. वॉट इज अ कॉन्स्टिट्यूशन? यस, ठीक है, वॉट इज ए कॉन्स्टिट्यूशन? ठीक है, तो उसके बारे में आपको ये इतना पता होना चाहिए कि संविधान, ठीक है, ये सुप्रीम लॉ होता है लैंड का. ठीक है, सारे लॉज जो उस देश में बनते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बनाए जाते हैं, उसके अगेंस्ट नहीं बनते, क्योंकि ये फंडामेंटल लॉ ऑफ द लैंड होता है. जो कि सबसे क्या पर्पस क्या है इसका, जो कि स्टेट या गवर्नमेंट की फंक्शनिंग की स्ट्रक्चर को बनाता है.
राइट, एक वर्ड में कह सकते हो कि कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स फॉर दोज रूल्स राइट विच गवर्न द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को गवर्न करने के लिए, ठीक है, जो रूल्स होते हैं गवर्नमेंट कैसे, आदमी को गवर्न करने के लिए तो आप कानून बना दोगे, मगर सरकार को कैसे गवर्न किया जाएगा उसके लिए कानून भी तो होना चाहिए, कोई उसके लिए भी तो होना चाहिए, ठीक है। तो दीज आर द रूल्स विच गवर्न द गवर्नमेंट, अब इतना कह दो, जो गवर्नमेंट या स्टेट, ठीक है, गवर्नमेंट एंड स्टेट कैन बी यूज इंटरचेंजेबली आल्सो। तो ये ऐसे रूल्स हैं जो स्टेट या गवर्नमेंट को गवर्न करने के लिए बनाए जाते हैं, तो सब कुछ लिखा है, ठीक है। Right, and you are also aware of the fact that we have studied several times in polity lectures that constitution bade kism ke hote hain, but sabse simple classification constitution, they can be codified, uncodified, ya written, unwritten, they can be federal, unitary, right, they can be flexible or rigid, and sometimes constitutions are also classified on the basis of content of the content kya hai uska, whether constitution establishes monarchical system, theek hai, bahut se deshon mein monarchy aapne dekha hoga, theek hai, right, या रिपब्लिकन, मोनार्की का अपोजिट क्या होता है, रिपब्लिक, ठीक है। वेदर कॉन्स्टिट्यूशन एस्टैब्लिशेस पार्लियामेंट्री सिस्टम राइट और प्रेसिडेंशियल सिस्टम, ठीक है, और इन सम कंट्रीज वी हैव सेमी प्रेसिडेंशियल आल्सो लाइक इन रशिया, राइट। बट कॉन्स्टिट्यूशन के कंटेंट क्या है उसके बेसिस पे भी कॉन्स्टिट्यूशन को क्लासीफाई किया जाता है, और उसी बेसिस पे हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी मोनार्कियल, कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी, कहीं सुना नहीं होगा, कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी रिपब्लिकन, कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी और प्रेसिडेंशियल, प्रोवाइडिंग फॉर कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी पार्लियामेंट्री। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिक डेफिनेशन होती है। एक वर्ड में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन रेफर टू दोज नॉर्म्स, दोज रूल्स विच गवर्न द गवर्नमेंट, सो दैट गवर्नमेंट आर्बिट्ररी ना हो जाए, ठीक है, गवर्नमेंट की फंक्शनिंग को डिफाइन किया जाए, क्योंकि इन रूल्स के बिना गवर्नमेंट मनमानी करना शुरू कर देगी, अपनी मर्जी करेगी, जो कि लोगों की फ्रीडम और लिबर्टी के अगेंस्ट होगा। Every government must be bound by certain norms, right? So that it can perform its responsibility within those norms, right? ये तुम्हारी powers हैं, right? इस तरीके से हमें लोगों का rights respect कर रहे हैं, right? इसके आगे या इसके beyond आप नहीं जा सकते, अगर जाओगे then you shall be taken to task in the Supreme Court। इसीलिए बनाई जाती है Constitutional Court, जो कि ये ensure करती है कि Constitution को respect किया जाए। यही सिग्निफिकेंस है। आगे आपको दूसरा क्वेश्चन आएगा कि देन व्हाट इज द यूटिलिटी ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशन। तो यूटिलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी अंडरस्टूड दैट बीइंग द फंडामेंटल लॉ ऑफ द लैंड, इट कंट्रोल्स द गवर्नमेंट। ये गवर्नमेंट को कंट्रोल करता है, सरकारों को कौन से पकड़ के रखता है, ठीक है, कि आपने ये काम करना है, इसके अलावा आपका कोई काम नहीं है, इसके ज़्यादा आप बाहर नहीं जा सकते, राइट, जिससे अल्टीमेटली क्या होगा, लोगों के राइट्स और लिबर्टीज, फ्रीडम वो प्रोटेक्ट रहेंगी, अदरवाइज कोई बात हो जाएगी, इफ मैन वर एंजल्स नो नीड ऑफ गवर्नमेंट, एंड इफ गवर्नमेंट वर टू बी रन बाय एंजल्स देन देयर इज नो नीड ऑफ एनी गवर्नमेंट, फिर वो बात, ठीक है, क्योंकि आदमी एंजल नहीं है, उसको रोकना, क्योंकि आदमी, सरकार भी तो आदमी चला रहे हैं ना, या एनिमल चला रहे हैं, लगता तो एनिमल ही है, ठीक है, तो वो भी पावर टेंड्स टू करप्ट, एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्युटली, पावर चीज ही ऐसी है, पावर का नशा जब होता है तो फिर वो उसका सुरूर तो फिर उनको ही पता है जो पावर में होते हैं, ठीक है, राइट, तो उसका सुरूर फिर तो टूटता नहीं है, तो उनके सुरूर और गुरूर को तोड़ने के लिए हमें कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, याद रखना, क्या सुरूर और गुरूर, दोनों को तोड़ने के लिए हमें संविधान चाहिए, यही यूटिलिटी है कॉन्स्टिट्यूशन की, राइट, दैट्स वाई व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आप अंडरस्टैंड कर सकते हो कि एट द एंड ऑफ द डे हमने कौन से इंडिविजुअल की फ्रीडम को प्रोटेक्ट करना है, क्या कोई इंडिविजुअल फ्री है, राइट, और इंडिविजुअल की फ्रीडम को सबसे बड़ा थ्रेट है गवर्नमेंट से, किससे, सरकार से, जिनके पास सारी पावर्स हैं, राइट, तो इसलिए हम उस इंडिविजुअल को फ्रीडम को प्रोटेक्ट करने के लिए सरकार को कहते हैं ये राइट्स हैं, इनको हाथ नहीं लगा सकते आप, ये राइट्स हैं, इनको आपको रिस्पेक्ट करना ही पड़ेगा, चाहे आप जितनी मर्जी मेजॉरिटी में आ जाए, राइट, जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ USA के जज ने कहा था कि दीज rights which are enshrined in the bill of rights, right, kaun se, they are those rights which do not depend on the will of the political party, theek hai, they depend on outcome of no election, ki election ja political will ki marzi nahi hai, these are natural rights which every government has to respect, these rights do not depend on the vicissitudes hota manmani jo transient change ho raha hai, these rights do not depend upon the vicissitude of any political party, right, is that clear, they are legal principles to be followed by the courts,
राइट। तो जब हमने राइट्स लिख दिए तो सरकार को वो रिस्पेक्ट करने ही पड़ेंगे, राइट, तभी लोगों की, सिटीजन की फ्रीडम इंटैक्ट रहेगी। तो ये सिग्निफिकेंस अपना है, ठीक है। तो ये ठीक है, वाहवानी बाई सर्विंग इंस्टीट्यूशन ब्लू प्रिंट कॉन्स्टिट्यूशन इंट्रोड्यूस अ मेजर ऑफ स्टेबिलिटी। ये भी तो है कि कॉन्स्टिट्यूशन से सरकार की स्टेबिलिटी और प्रेडिक्टेबिलिटी भी होती है, बिकॉज विदाउट अ कॉन्स्टिट्यूशन यू नेवर नो व्हाट पावर्स विल लेजिस्लेचर एक्सरसाइज और एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी एक्सरसाइज, ठीक है। बिकॉज प्रेडिक्टेबिलिटी एंड स्टेबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट एंड लेजिटिमेसी एट द सेम टाइम वो कॉन्स्टिट्यूशन ही प्रोवाइड करता है, बिकॉज दीज आर ब्लू प्रिंट्स, इंस्टीट्यूशनल ब्लू प्रिंट्स, ब्लू प्रिंट बना रहा है इंस्टीट्यूशन की सरकार ऐसे चलेगी, ठीक है, जिससे स्टेट स्टार क्या जो स्टेट की स्टेबिलिटी भी होती है और प्रेडिक्टेबिलिटी भी होती है। सबसे बड़ा पर्पस है कॉन्स्टिट्यूशन का, पर्पस जो है वही टू इंश्योर ए कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बाय इंश्योरिंग कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, क्योंकि लिमिटेड गवर्नमेंट जब बनती है तब सब कुछ ठीक हो जाता है। तो लिमिटेड गवर्नमेंट एक कॉन्स्टिट्यूशन से बनाए, लिमिटेड गवर्नमेंट कैसे बनेगी, कॉन्स्टिट्यूशन से। ये सिग्निफिकेंस। हाउ वॉज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टेड, ये भी बताने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वॉज ड्राफ्टेड, यू ऑलरेडी अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट कि इट वॉज ड्राफ्टेड बाई ए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली विच वॉज इलेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ लिमिटेड फ्रेंचाइज, यूनिवर्सल भी नहीं था, ठीक है, ऑन द रिकमेंडेशन। इतना पता ही होगा कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कैसे बनेगी थी हमारी, येस, ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ कैबिनेट मिशन, राइट, कैबिनेट मिशन प्लान विच गेव इट्स रिकमेंडेशन 1946, राइट, ऑन हूज रिकमेंडेशन इलेक्शन वर हेल्ड टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। पहले स्टेट की असेंबली को इलेक्ट किया, उससे हमने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, नेशनल असेंबली को इलेक्ट किया, राइट, एंड दिस वॉज ए ह्यूज बॉडी, राइट, इन अनडिवाइडेड इंडिया, क्योंकि अभी देश डिवाइड नहीं हुआ था, तो अनडिवाइडेड इंडिया में बहुत बड़ी बॉडी थी, 389 मेंबर्स थे इसके, बट आफ्टर द पार्टीशन ऑफ इंडिया, ठीक है, इन टू ए सेपरेट स्टेट ऑफ पाकिस्तान, इसकी मेंबरशिप 288 रहेगी सर, 299 रहेगी, सॉरी 299, ठीक है, जिसमें से आपको पता होगा 296 स्टेट्स या प्रोविंसेस से आए थे और बाकी सारे मेंबर कहाँ से आए थे, बाकी सारे मेंबर्स प्रिंसली स्टेट से आए थे, अराउंड 73 मेंबर्स एंड ऑल दैट, गॉट इट। तो ये सारा आपको पता होगा कि कौन कौन इसका कैसे इलेक्ट हुआ, तो आपने बोला कि ये राइट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारी एक इंडायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा इलेक्ट की गई थी, ठीक है, और इसकी इलेक्शन होती है नवंबर 1946 में, राइट, और पहली मीटिंग कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली सेंट्रल हॉल ऑफ पार्लियामेंट में इसकी होती है ऑन डिसंबर 9, 1946, व्हेन कौन, ठीक है, ये तो लिखा भी हुआ है, बाई फॉलोइंग, यस, सच्चिदानंद सिन्हा, फॉलोइंग द फ्रेंच प्रैक्टिस, ओल्डेस्ट मेंबर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज अपॉइंटेड एज अडॉक प्रेसिडेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, राइट। दिस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली टुक 2 years, 11 months, 80 days एग्जैक्टली टू ड्राफ्ट दिस कॉन्स्टिट्यूशन, एंड दिस कॉन्स्टिट्यूशन वॉज ड्राफ्टेड ऑन 26 नवंबर, दैट वॉज द लास्ट डे ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली 1949, एंड इट केम इनटू फोर्स फ्रॉम 26 January 1950, विच इज सेलिब्रेटेड सिंस देन एज द रिपब्लिक डे, डे ऑफ सॉवरेनिटी ऑफ द पीपल, ठीक है। तो ये मतलब इस टॉपिक में आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। अब हम मेन क्वेश्चन पे आ रहे हैं, व्हाई द करंट डिमांड फॉर ड्राफ्टिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन नॉट फिजिबल, करंट डिमांड फिजिबल क्यों नहीं है। तो ये रीजन आपने जाना है, इट कैन बी जस्टिफाइड ऑन सम ऑफ द फॉलोइंग ग्राउंड्स, फिजिबल क्यों नहीं है, वो आपने आंसर दिया ना पहले कि नहीं पॉसिबल है, वही है बैंकरप्सी ऑफ कैरेक्टर, वही चीजें इसमें कोड लेंगे। फर्स्ट, ठीक है, आपको पता है, ठीक है, दिस डिमांड इज नॉट एक्सेप्टेबल, आप लिखो, दिस डिमांड फॉर राइटिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट एक्सेप्टेबल ऑन सम ऑफ द फॉलोइंग ग्राउंड्स, यस, दिस डिमांड फॉर राइटिंग अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट एक्सेप्टेबल ऑन सम ऑफ द फॉलोइंग ग्राउंड्स, यस, नंबर वन, राइट, द लैक ऑफ कंसेंसस एंड कैरेक्टर, among the leaders of contemporary times, among the leaders of contemporary times, among the leaders of present times, your contemporary times, for example, yahan likh do, isliye Dr. B.R. Ambedkar, right,
right, who was elected. As the chairman of drafting committee, as the chairman of the drafting committee, in spite of from a marginalized community, being from a marginalized community, he was trusted by, every member of the Constituent Assembly. He was trusted by every member of the Constituent Assembly. Okay, and even elected 2 times. बेशक पूरी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को डोमिनेट कांग्रेस पार्टी कर रहे थे, सारे लोग कांग्रेस के ही थे इनफैक्ट, ठीक है, बट फिर भी अंबेडकर जी को इलेक्ट किया गया बिना कांग्रेस पार्टी के होने के बावजूद भी, ठीक है, ही वॉज इलेक्टेड 2 times, ठीक है, टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. पहली बार तो मैंने आपको बताया ही वॉज इलेक्टेड फ्रॉम बंगाल कॉन्स्टिट्यूएंसी, राइट, बट दैट वेंट टू पाकिस्तान, राइट, एंड देन he was re-elected from Bombay presidency. ठीक है, तो पूछा जा सकता आपको क्वेश्चन, ठीक है, ड्राफ्टिंग कमेटी. हाउएवर टुडे, आज की डेट में ये पॉसिबल नहीं है. क्यों नहीं पॉसिबल है? बिकॉज टुडे, ठीक है, नो कंसेंसस एंड कास्ट, ठीक है, नो कंसेंसस ऑन कास्ट इज पॉसिबल. Unless it gives a political advantage, gives caste politics इतनी dominate है हमारे देश में, तब तक किसी भी candidate को ticket नहीं देंगे कोई भी political party, या उसको elect नहीं करेंगे जब तक उनको इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में एडवांटेज ना दे. जब तक उनको बेनिफिट नहीं होगा तब तक नहीं देंगे वो, ठीक है, क्योंकि उनका पर्पस अल्टीमेटली क्या है, वोट लेना ही है, देश का इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है, बिकॉज आवर पॉलिटिकल सिस्टम इज डिवाइडेड ऑन कास्ट एंड कम्युनिटी लाइन्स, गॉट इट, ठीक है. कैन यू एक्सपेक्ट ए पर्सन लाइक अम्बेडकर कैन बी इलेक्टेड इन द प्रेजेंट सिनेरियो? वो बोलेगा हमारा बंदा इलेक्ट करो जी, दूसरा बोलेगा हमारा करो जी, ठीक है, वो तीसरा बोलेगा कि ये तो किसी पार्टी को बिलोंग ही नहीं करता, इसका तो क्या पॉलिटिकल एक्सपीरियंस है, इसको क्यों इलेक्ट किया जा रहा है, ठीक है. किसी की विजडम इंटेलिजेंस कोई मैंने नहीं रखती आज की डेट में, ठीक है, बट उस वक्त रखती थी अंबेडकर जी को, किसमें, महात्मा गांधी, इन स्पाइट ऑफ डिफरेंसेस, महात्मा गांधी डिफरेंसेस कितने रहे महात्मा गांधी के साथ, इट वॉज महात्मा गांधी हु रिकमेंडेड द नेम ऑफ डॉक्टर बी आर अम्बेडकर टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एज द मेन पर्सन टू ड्राफ्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, इन स्पाइट ऑफ डिफरेंसेस, बिटवीन सुभाष चंद्र बोस और महात्मा गांधी, इट वॉज सुभाष चंद्र बोस हुज कन्फर्ड द टाइटल ऑफ फादर ऑफ नेशन, ठीक है, एंड इंटर एलिया अपोजिटली महात्मा गांधी कॉल्ड सुभाष चंद्र बोस एज अ ग्रेट पेट्रियट, कहा ना, ग्रेट पेट्रियट किसने कहा, महात्मा गांधी ने सुभाष चंद्र बोस ने उसको फादर ऑफ द नेशन का टाइटल, इससे बड़े कैरेक्टर हो सकता है आज की डेट में पॉसिबल है? यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जी, ठीक है जी. सेकेंडली the level of commitment, the lack of commitment kya tha dusra factor, the lack of commitment among the political leaders of present times, the lack of commitment among the political leaders of present times, the lack of commitment, lack yaar national ko कुछ भी है, नेशनल लैक ऑफ कमिटमेंट लिख दो, नेशनल हो या इंटरनेशनल हो, राइट, हमको तो लैक ऑफ कमिटमेंट नहीं है, ठीक है, कमिटमेंट यू नो नहीं है हमारे लीडर्स के बीच में, लैक ऑफ कमिटमेंट, ठीक है, अमंग द लीडर्स ऑफ प्रेजेंट टाइम्स,
कमिटमेंट, सिंसेरिटी, कुछ भी लगा लो, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 5 मिनट भी वेस्ट होते थे, ठीक है, राइट, तो वो 5 मिनट एक्स्ट्रा यूज करके उसको कंपनसेट करते थे, कमिटमेंट थी ऑटोमेटिकल, दिखाने के लिए नहीं, उस वक्त तो कौन सा टीवी होता था, आज की डेट में तो टीवी पे आने के लिए करते हैं, राइट, बीबी को बोल के जाता है, आज जो देखे तो मैंने वो टीवी दे रहा है, पहले बोल के जाता है सुबह, आज सब तो पहले कागज कपड़े नहीं फाड़ूंगा, कागज तो फाड़ूंगा ही, आज सबसे पहले कागज मैं ही फाड़ूंगा, देखते रहना है, 24 घंटे लाइव है, ठीक है, राइट, कौन सा सनसेट टीवी आ रहे हैं, ठीक है, और सबसे पहले मैं ही हंगामा करूंगा, चाहे मुझे सस्पेंड कर दिया जाए हाउस का, पर करूंगा जरूर, बोल के जाते हैं, क्योंकि सोच के जाते हैं ऐसे, तभी तो हाउस डिस्टर्ब्ड होता है, आर यू गेटिंग मी, क्योंकि टीवी पे आना है, ठीक है, ऐसे तो पता नहीं लगेगा मैं बैठा भी हूँ पार्लियामेंट में, जब मैं टीवी पे आऊँगा कागज फाड़ूंगा तभी तो मजा आएगा, ठीक है, तभी तो मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग भी खुश होंगे, ठीक है, क्योंकि आज की डेट में उनको देश का इंटरेस्ट बिल्कुल उनकी प्रायोरिटी पे नहीं है, राइट, ये हार्ड फैक्ट है, उनका कॉन्स्टिट्यूएंसी का इंटरेस्ट प्रायोरिटी पे है, कॉन्स्टिट्यूएंसी का इंटरेस्ट, कईयों का वो भी नहीं है, कईयों का जज बनना है, अब किरण खोर जी खोर बन गई हैं, ठीक है, हराम खोर हो गई हैं, समझे, देख लो किसे कहते हैं वो, कहाँ कौन से उसको जज कर रही है, इंस्टेड ऑफ सर्विंग योर कॉन्स्टिट्यूएंसी इन चंडीगढ़ के, क्या हो रहा है बिजली का, क्या प्रॉब्लम हो रही है लोगों की, राइट, एंड यू आर सिटिंग एज अ जज, आप कौन सा क्या क्यों कौन सा प्रोग्राम आता है वो सोनी पे, उधर बैठे हुए आप, क्योंकि उधर से लाखों की फीस मिल रही है, उधर से लाखों की फीस मिल रही है, तो दिस इज आप कैरेक्टर का क्या करूँ, उसका इंजेक्शन तो लगा नहीं सकते इनके कैरेक्टर को, ठीक है, कैन वी एक्सपेक्ट फ्रॉम ए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट दैट द कॉन्स्टिट्यूएंसी पीपल यू नो हु आर इन योर कॉन्स्टिट्यूएंट सफरिंग बाय वर्च्यू ऑफ लैक ऑफ सिविक एमिनिटीज, ठीक है, आप उधर जाके बैठे हो, ठीक है, तो ये इसकी कितनी एग्जाम्पल दूं मैं कैरेक्टर, आर यू गेटिंग मी, ठीक है, तो सेकेंडली लिखिए व्हाट, क्या लिखा जी, ऑफ द प्रेजेंट टाइम्स, ठीक है, राइट, बिकॉज टुडे द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल, द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल, रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल ऑपरेट ऑन किसमें, पार्टी लाइंस, आज की डेट में जो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव पार्टी लाइंस पे ऑपरेट करते हैं, पार्टी लाइंस ऑपरेट ऑन पार्टी लाइंस, ठीक है, रादर देन नेशनलिस्टिक लाइंस, ठीक है, एंड देयर इंटरेस्ट, देयर सोल इंटरेस्ट, एंड देयर सोल इंटरेस्ट टू विन द इलेक्शन नेक्स्ट टाइम, देयर सोल इंटरेस्ट इज टू विन द इलेक्शन नेक्स्ट टाइम, विन द इलेक्शन नेक्स्ट टाइम एंड नॉट टू सर्व द नेशन, ठीक है, दिस कैन बी रिफ्लेक्टेड, ठीक है, दिस कैन बी रिफ्लेक्टेड इन द आउटपुट ऑफ द लेजिस्लेचर, आउटपुट ऑफ द पार्लियामेंट लिख दो, दिस कैन बी रिफ्लेक्टेड इन द आउटपुट ऑफ द पार्लियामेंट व्हेन इट इज इन सेशन, व्हेन इट इज इन सेशन, एंड मोस्ट ऑफ द टाइम इज वेस्टेड मोस्ट ऑफ द प्रेशियस टाइम ऑफ द पार्लियामेंट इज वेस्टेड इधर इन frequent adjournments, most of the precious time of the parliament is wasted either in frequent adjournments kisme adjournments or walkouts disruptions kuch bhi kahe adjournments or walkouts or disruptions aur ko seriously kis liye dikhane ke liye hai sirf always mark my words wo disruptions walkouts jo bhi hote hain वो इतने जो मर गया मैं मेरा देश ऐसा कुछ नहीं है दिखाने के लिए टीवी पे आ रहे हैं ना अरे बात समझो कैरेक्टर की इतनी कमी है ठीक है मैं कहा गया मैं जा रहा हूँ जी पता दफा हो जा राइट ठीक है मैं जा रहा हूँ वो कुछ नहीं टीवी पे सपोज गलती से टीवी पे नहीं आया दूसरे दिन दोबारा रिपीट करेगा दूसरे दिन आ जाएगा फिर दोबारा रिपीट करेगा फिर ये बोलेगा वो ध्यान रखना टीवी पे आ रहा ना बस मुझे सिग्नल कर देना मैं टीवी आ गया ठीक है
बस फिर मैं उतना ही जोर से बोलूंगा, उतना ही पसीना निकालूंगा, राइट? समझे? बस मैं टीवी पे देखना चाहिए। सो दिस इज द प्रॉब्लम। क्वेश्चन यही राइज होता है कि हमारे पार्लियामेंट में इतनी डिसरप्शंस या एडजर्नमेंट क्यों होती हैं? तो सबसे बड़ा रीजन है 24/7 मीडिया। एग्जैक्टली, देश का इंटरेस्ट नहीं है, राइट? दिस इज एब्सोल्युटली व्हाट अनएक्सपेक्टेड थिंग फ्रॉम द प्रेजेंट लीडर्स, देयरफॉर दे कैन नॉट क्लेम लेजिटिमेसी टू ड्राफ्ट ए कॉन्स्टिट्यूशन व्हिच इज एक्सेप्टेबल टू अस। इज दैट क्लियर? समझ गए? जस्टिफिकेशन पता लग गई आपको? फाइनली, ठीक है, वो वही बात होगी, उसी के आगे यू नो इलस्ट्रेशन है। मेंबर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली न्यू द सफरिंग विच द पीपल एंड द नेशन एज ए होल हैड अंडरगॉन अंडर द फॉरेन रूल, सो दे ड्राफ्टेड द कॉन्स्टिट्यूशन बाय पुटिंग द नेशन फर्स्ट, बट टुडेज लीडर्स टेंड टू चूज देयर पार्टी फर्स्ट। वो इसी की इलस्ट्रेशन आगे। फाइनली, कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट्स दैट इंडिया इज अ सॉवरेन सोशल सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक विच प्रोटेक्ट्स द राइट्स ऑफ एवरी सेक्शन ऑफ सोसाइटी। कमिटमेंट टू दीज आइडियल इज ऑल्सो नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम द लीडर्स ऑफ टूडे, बिकॉज ये कॉन्स्टिट्यूशन जैसे लिखा हमने प्रियम्बल में, ठीक है, बिकॉज दे टेंड टू गिव प्रायोरिटी टू पर्टिकुलर आइडियोलॉजी एंड कास्ट, राइट? गिवन दिस, ड्राफ्टिंग ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन विल बी अ क्योटिक एक्सरसाइज एंड विल शट द वॉइसेस ऑफ सम सेक्शंस, स्पेशली द वल्नरेबल एंड मार्जिनलाइज्ड सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी। ठीक है, जो हमने प्रियम्बल में उसको हमने एक्चुअल में रिफ्लेक्ट किया ना कॉन्स्टिट्यूशन में, राइट? बिकॉज आज की डेट में जो मर्जी हम प्रियम्बल में बड़े बड़े ग्लोरियस वर्ड लिख दें, उनको कौन एक्चुअल में इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता, क्योंकि आज की डेट में कास्ट एंड कम्युनिटी इज द डोमिनेंट फैक्टर इन डिसाइडिंग द पॉलिटिकल आउटकम्स इन आर कंट्री। ठीक है, गॉट इट? तो ऑन दिस ग्राउंड्स देयरफॉर वी कैन कंक्लूड दैट ड्राफ्टिंग ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन इज इम्प्रैक्टिकल, इट इज अ यूटोपियन आइडिया। Got it? It is a utopian idea, but hum ye keh sakte hain ki yes, without drafting a new constitution, right, wherever the problem is, right, that is, you know, reflected in the clamor. Clamor means jo state voices raise karti hain, usme zarur hum changes la sakte hain, right, aur usme changes lane ke liye humne jo commission set up ki hain, unki recommendation center state relation mein jo di hain, unko implement karke hamare paas rasta nikal sakta hai. Is that clear? Way forward, theek hai? वे फॉरवर्ड आपने आप नोट कर लेना, क्या रास्ता हमारे पास, तो मैंने वही लिखा है, ठीक है। एक रास्ता ये भी है कि अगर स्टेट लेज करती है तो स्टेट जो नेशनल पार्टी, ठीक है, उसको अपने स्टेट में हरा के रीजनल पार्टी की खिचड़ी की गवर्नमेंट बना सकती है। ऐसा हुआ भी है हमारे देश में, रीजनल पार्टी, ठीक है, जो कि रीजन्स को ज़्यादा ध्यान रखेगी, राइट? समझे? एक तो अगर नेशनल पार्टी पावर में आगे वो रीजन्स का ध्यान नहीं रखेगी ना इतना, ठीक है, रीजनल पार्टी को सारी पार्टी मिल के, राइट, अपनी स्टेट्स में रीजनल पार्टी की, जैसे उड़ीसा में कौन से आ गया, बीजेडी आ गई, ठीक है, बंगाल में टीएमसी आ गई, राइट? एग्जैक्टली, इधर अकाली दल आ गई, ये सारे मिलके अल्टीमेटली इस तरीके से एक गवर्नमेंट बनाए सेंटर पे, ठीक है, जो कि वही लिखा हुआ है, गवर्नमेंट द सेंटर आर अब्यूजिंग द पावर्स टू क्रिपल अपोजिशन रूल स्टेट्स, इंस्टेड ऑफ मेकिंग ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन people can elect regional parties in general elections so that states can have dominance in the union. Regional parties ke, but uske apne bure consequences honge, uske consequences kya honge, government stable nahi hogi. Consequences hum sirf ek way forward de rahe hain, to ek ye bhi ho sakta hai, but at least isse ye ek lesson ja sakta hai, next time jo political party main like BJP or Congress center mein aati hai to unko aisa ye message ja sakta hai, अगर हम अपनी पावर का मिसयूज करेंगे, स्टेट के राइट्स और एस्पिरेशंस को सप्रेस करेंगे, तो नेक्स्ट टाइम ऐसा हो सकता है। देयरफॉर लेट्स अकोमोडेट, दे कैन नॉट डू एनीथिंग एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल। बात यह है कि अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर वो कैसे एडजस्ट करते हैं एस्पिरेशंस, राइट? नेक्स्ट अगर कॉन्स्टिट्यूशन के वायलेशन करता है सेंटर, तो वो तो हमारे पास आर्टिकल 131 में ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में राइट तो है ही है, तो दूसरा हमारे पास सुप्रीम कोर्ट का जाने का भी राइट है स्टेट के पास, अगर सेंटर कॉन्स्टिट्यूशन का पावर का मिसयूज करता है, ठीक है, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन। एट द सेम टाइम द रिकमेंडेशन ऑफ कमीशन लाइक सरकारी कमीशन, पहले बताया मैंने आपको, राइट, पुंची कमीशन इन द एरिया ऑफ सेंटर स्टेट रिलेशंस शुड बी इंप्लीमेंटेड सीरियसली टू इंप्रूव द सेंटर स्टेट रिलेशंस। इज दैट क्लियर? मोर ओवर द रिकमेंडेशन ऑफ द NCRWC नेशनल कमीशन टू रिव्यू द वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन स्पेशली इन द एरिया ऑफ गवर्नर शुड बी इंप्लीमेंटेड लाइक हिज अपॉइंटमेंट, बताया मैं, बाई कमेटी कंप्राइजिंग द प्राइम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, स्पीकर ऑफ द लोकसभा एंड द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट कंसर्न,
It also recommended that before invoking Article 356, President Rule, right, the state should be given an opportunity to explain its position and redress the situation. Lastly, the Interstate Council Order of 1990 should clearly specify the matters that should form part of the consultation. ये हम तरीके अपना के सेंटर स्टेट रिलेशंस को इम्प्रूव कर सकते हैं. सो दैट ऐसी वॉइस जो स्टेट से अराइज होती है टाइम एंड अगेन टू आल्टर द स्कीम ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन स्पेशली सेंटर स्टेट रिलेशंस, ये दोबारा अराइज ना हो. तो एट द एंड ऑफ द एक लिख रहा है तो ओनली वे फॉरवर्ड इज वट कोऑपरेटिव फेडरलिज्म वर्ड लिख देना. तो ओनली वे फॉरवर्ड इज द ओनली वे फॉरवर्ड इज टू स्ट्रिक्टली अडेयर टू द स्पिरिट ऑफ कोऑपरेटिव फेडरलिज्म. बस खत्म होगी बात कोऑपरेटिव फेडरलिज्म. ठीक है, फेडरलिज्म तो है ही है बट कोऑपरेशन वाला. ठीक है, विच सेज दैट लेट ऑल द फेडरल यूनिट्स नॉट ऑपरेट एट क्रॉस पर्पजेस. जो एक स्लोगन क्या है उसका, लेट ऑल द यूनिट्स इन ए फेडरेशन एज वेल सेंटर ऑल्सो नॉट ऑपरेट एट क्रॉस पर्पजेस बट एक्ट इन यूनिसन. यूनिसन यूनिसन मतलब सिंक, बट एक्ट इन यूनिसन टू अचीव द नेशनल ऑब्जेक्टिव्स. ठीक है, कि सारी स्टेट और सेंटर जो है चाहे वो अपोजिशन रूल हैं वो कौन से कोऑपरेशन में काम करें, यूनिसन में काम करें रादर देन ऑपरेटिंग एट क्रॉस पर्पसेस. ठीक है, जो कि हमारे देश में जनरली देखा जाता है स्पेशली फ्रॉम द साइड ऑफ, आप उसके कितने एग्जांपल है, सीबीआई की ज्यूरिस्डिक्शन अपोजिशन स्टेट ने अपने आपको बाहर निकाला चुके थे एज इफ दे वॉन्ट टू प्रोटेक्ट द करप्ट इन दर स्टेट. ठीक है, बट एट द सेम टाइम सेंटर मस्ट ऑल्सो नॉट misuse its central agencies to initiate cases against opposition rule states, ministers and all that. तो सेंटर को क्योंकि सी बी आई तो उनके caged parrot है ना. ठीक है, राइट, तो सेंटर को चाहिए कि वो सी बी आई जैसे इंस्टीट्यूशन मिसयूज ना करें. ठीक है, और स्टेट को सेंटर के साथ कॉपरेट करना चाहिए इन ऑर्डर टू पनिश द कल्प्रेट दैट इज करप्ट. ठीक है, इंस्टेड ऑफ एक्सक्लूडिंग देयर jurisdiction फ्रॉम द सी बी आई एम्बिट. ठीक है, जैसे बंगाल ने अपने आप को निकाल दिया, पंजाब ने भी निकाल दिया, देखा ना आपने, राइट right? तो यही स्पिरिट है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की. तो वी नी नॉट ड्रॉप ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, इंस्टेड वी इनकलकेट द हैबिट ऑफ स्पिरिट ऑफ कोऑपरेटिव फेडरलिज्म. ठीक है, इज दैट क्लियर? कॉन्स्टिट्यूशन राइटिंग और री राइटिंग इज नॉट अ सोल्यूशन एंड रादर इट इज नॉट फिजिबल अंडर द करंट स्टेट ऑफ अफेयर्स. इज दैट क्लियर जी? डन, पक्का? थैंक यू सो मच, बाय बाय. वेरी गुड, उसका प्रोसीजर यही है. नाउ इट्स अ वेरी डाइसी क्वेश्चन, ये वही बात हो गया. नाउ इट हैज नेवर बीन इंटेंडेड टू बाय द कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ये कॉन्स्टिट्यूशन विड्रॉ किया जाएगा. ठीक है, अगर हम फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, ठीक है, अगर हम ये कह दें कि इस कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट करना है तो एक सोल्यूशन है इसका, एक सोल्यूशन बता रहा हूँ कि इसको स्पेशल मेजॉरिटी से रिपील किया जाए अंडर आर्टिकल पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को, एक सोल्यूशन बता रहा हूँ मैं, एक वो है स्पेशल मेजॉरिटी से, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन पहले तो कह रहा है सोचना ही पाप है. सोचना पाप इसलिए है कि अब बेसिक स्ट्रक्चर माँ आ गई है बीच में, बाबा जी आ गए हैं, बेसिक पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बेसिक स्ट्रक्चर में आता है. आप कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर ही नहीं सकते आप सो एज टू डिस्ट्रॉय बेसिक स्ट्रक्चर, पहले तो ये हो ही नहीं, ये भी आपने लिखना सर. तो दूसरी फिजिबल जो चीज़ आपने बोला कि आप तो हो ही नहीं सकता क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन, स्पेशली फेडरलिज्म फंडामेंटल राइट्स एंड ऑल. एक सोल्यूशन तो ये है आर्टिकल 368 में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, उसके बिना तो पास. दूसरा सोल्यूशन ये है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की लेजिटिमेसी नहीं है, सपोज फॉरेन जो नेशन है वो क्रिटिसाइज कर सकते हैं, तो फिर इसका रेफरेंडम हो सकता है देश में, रेफरेंडम. हाँ, तो आप बोले रेफरेंडम इज द सोल्यूशन. दोनों ऑप्शन है, बोथ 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 बोथ, और कोई तरीका नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन को रिपील करने का. रिपील तो हो ही नहीं सकता, पहले तो बोला ही तो बेसिक स्ट्रक्चर में आ गया, अब तो रिपील हो ही नहीं सकता. फ्लॉ है बिल्कुल, रिपील तो हो ही नहीं सकता ना, अब तो बेसिक स्ट्रक्चर आ गया ना बीच में, आप ना ही आप पार्लियामेंट्री सिस्टम से प्रेजिडेंशियल नहीं बना सकते. ठीक है, समझे? आप यू नो फेडरल में फेडरलिज्म में कोई चेंज इस तरीके से ला सकते कि स्टेट की पावर बिल्कुल खत्म हो जाए, वो भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि अब ये बेसिक स्ट्रक्चर के पार्ट है. तो पहले तो बेसिक स्ट्रक्चर आर्टिकल 368 के अंडर भी अमेंड नहीं हो सकते, तो पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट करना रूल्ड आउट है, पहले रेबल. बट इफ फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट हम बात करें तो हम ये कहेंगे कि लोगों की जो विल होती है वो स्पेशल मेजॉरिटी से रिफ्लेक्ट होती है,
ठीक है, लोग क्या चाहते हैं, वो स्पेशल मेजॉरिटी बिकॉज एक एमपी उनको रिप्रेजेंट कर रहा है इनडायरेक्टली, तो स्पेशल मेजॉरिटी दूसरा कोर्स है हमारे पास, ठीक है। अगर उसमें भी कोई प्रॉब्लम है तो फिर हमें रेफरेंडम करवाना पड़ेगा पूरे देश में। उधर हम सॉवरन हो गए ना, वो तो हमारे ऊपर बाइंडिंग थोड़ी हो सकता है। नो, हमारे पास वो बाइंडिंग थोड़ी हो सकता है। जब हम सॉवरन हो गए, जब इंडियन इंडिपेंडेंस 1947 बन गया, तो हमें पावर दे दी ना ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कि आप अंग्रेजों के जितने भी लॉ जो चल रहे हैं उनको आप रिपील कर सकते हो या उनको कंटिन्यू कर सकते हो, आपकी मर्जी है, बिकॉज नाउ यू आर सॉवरन। जब हमारा संविधान आ गया, वो लॉ हम पे अप्लाई नहीं हो गए ना। थर्टी फाइव देखो, जब तक हमने संविधान अपना 1949 तक नहीं लिखा ना, तब तक 1935 एक्ट से ही कंट्रोल हो रहा था। हाँ, तो हमने उसको मॉडिफाई कर दिया ना, जो जो चीज फूरी थी, जहाँ गवर्नर के मिसयूज की पावर थी उसकी डिस्क्रिप्शन का, तो उसको हमने रिपील कर दिया था बीच में। हमने 1935 एक्ट को कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्यूमेंट इसलिए माना कि तब तक हमारे देश में कोई कानून नहीं था देश को चलाने के लिए। 1949 तक हमें उसी को चलाना था, क्योंकि हमारे देश पर कानून तो चाहिए था ना, स्टेट कैसे चलेगी। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो वही था ना 1949 तक। नहीं, बट उसका इसलिए रिपील हुआ कि उस वो हमने नहीं बनाया था भाई, ये हम लोगों ने बनाया है, राइट। वो हमने, वो तो हम पे ऊपर थोपा हो गया था, हम सावरन नहीं थे उस पर। सारा कंसेप्ट तो सॉवरेनिटी का है, ये कॉन्स्टिट्यूशन तो सावरन है ना, वी द पीपल ऑफ इंडिया सावरन। अब सावरन लोग ही इसको रिपील करेंगे, उसका वही तरीका है। गॉट इट? ठीक है गाइस, सो कैच यू लेटर। एंड आज एक और भी क्लास है, ओ माय गॉड, वी शैल बी रिज्यूमिंग एट 5:15, ओके। 5 तो बज गए, 5:15।